मैं छड़ के आया सी तख्त हजारा ओ कन पढ़वाए थी ओ कन पढ़वाए तेरे लई यारा ओ अखियां नाल तेरे ओ अखियां नाल तेरे जद लाइया मिलाइया तोड़ निभाइया जाके उल्टियां सीधियां चीजा खानी है मामा प्लीज होशियार मलिकाए हुस्न तशरीफ ले आ रही है नहीं ओए एते मगरूर बेगम है ओए एता सुनोरी मर्च मर्च ओए एता किधर आई दी मूली है सिर तो पैर तक कौड़ी कौड़ी जे गल दोबारा इस बात कही ना तो नक बांधूंगी नक समझे बहुत दिनों तो इस कुड़ी ते मेरी नजर है जिस गिद्दड़ बाहर दी मूली नू मैं गन्ने दी पूरी वांग ना चूस गया
ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਵੀ ਮਿੱਕੀ ਨਹੀਂ ਸਾਰੀ ਆਕੜ ਪਾਂਜਾਂਗਾ ਮੈਂ ਇਸ ਦੀ ਮਿੱਕੀ ਇਸ ਦੀ ਆਕੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ ਕਰੋੜਪਤੀ ਬਾਪ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਲੰਡਨ ਤੋਂ ਕਾਲ ਲੈ ਹਾਂ ਹਾਂ ਗੱਲ ਕਰੋ ਹਾਂ ਛਾਪੜਾ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਹਾਂ ਹਾਂ ਗਰਾਨੀ ਮਿਲ ਗਈ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੋ ਆਰਡਰ ਲੈ ਲਓ ਮਾਲ ਵਕਤ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਹਾਂਜੀ ਜੀ ਜੀ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਕਦੋਂ ਆ ਰਹੇ ਹੋ ਅੱਛਾ ਜੀ ਓਕੇ ਆਲ ਦਾ ਬੈਸਟ ਫਿਰ ਜੀ ਮਿਸਤਰੀ ਆਇਆ ਕਿਹਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਮਸ਼ਹੂਰ ਮਿਸਤਰੀ ਪੂਰਨ ਚੰਦ ਗੁਰਾਂਗ ਵਾਲਾ ਗੁੱਡ ਅੱਛਾ ਕਾਰੀਗਰ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਸ਼ਰਾਬ ਬਹੁਤ ਪੀਂਦਾ ਖੈਰ ਪੂਰਨ ਚੰਦ ਅੰਦਰ ਭੇਜ ਦਿਓ ਸ਼ੇਰ ਜੀ ਨਮਸਤੇ ਜੀ ਨਮਸਤੇ ਜੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਦੀ ਗਰਾਰੀ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ ਬਣ ਜਾਏਗੀ ਇਹ ਤਾਂ ਗਰਾਰੀ ਹੈ ਜੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਰੱਬ ਦਿਖਾ ਦਿਓ ਤਾਂ ਮੈਂ ਰੱਬ ਬਣਾ ਦਿਆਂ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਮਿਸਤਰੀ ਪੂਰਨ ਚੰਦ ਗਰਾਏ ਵਾਲਾ ਹੈ ਜੀ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਬਣ ਜਾਏਗੀ ਬਸ ਅੱਜ ਕਹੋ ਤੇ ਹਫ਼ਤੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਤਿਆਰ ਹੈ ਜੀ ਵਰਮਾ ਜੀ ਜੀ ਇਹਨੂੰ ਆਰਡਰ ਦੇ ਦਿਓ ਜੀ ਆਰਡਰ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਮਨੀ ਆਰਡਰ ਵੀ ਦੇ ਦਿਓ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਣ ਲਈ ਪੈਸੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਉਹ ਤਾਂ ਹੈ ਜੀ ਮਿਸਤਰੀ ਪੂਰਨ ਚੰਦ ਗਰਾਏ ਵਾਲਾ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪਲਾਏਗਾ ਰੱਬ ਨੂੰ ਧਿਆਏਗਾ ਦਿਮਾਗ ਚਲਾਏਗਾ ਤੇ ਫਿਰ ਇਹ ਗਰਾਰੀ ਬਣਾਏਗਾ ਵਰਮਾ ਜੀ ਜੀ ਇਹਨੂੰ ਐਡਵਾਂਸ ਦੇ ਦਿਓ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਜੀ ਚਲੋ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਵਰਮਾ ਜੀ ਵਰਮਾ ਜੀ ਗਰਾਰੀ ਹਾਂਜੀ ਚਲੋ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਵਰਮਾ ਜੀ ਹੈਲੋ ਹਾਂ ਸ਼ੀਲਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਤਾਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਖਾਣੇ ਤੇ ਬੁਲਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫੋਨ ਆਇਆ ਹੁਣੇ ਪਹੁੰਚਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਅਜੇ ਤੱਕ ਦਫ਼ਤਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਓ ਸ਼ੀਲਾ ਆਈ ਐਮ ਰੀਅਲੀ ਵੈਰੀ ਸੌਰੀ ਮੈਂ ਲਾਈਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਾਂਗਾ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲੋਂ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਲੈ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਤੁਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਉਹ ਫੋਸੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਔਰ ਅੱਜ ਮੈਂ ਬਿਜ਼ੀ ਹਾਂ ਔਰ ਦੇਖ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਦ ਡਿਨਰ ਤੇ ਵੀ ਨਾ ਪਹੁੰਚ ਸਕਾਂ ਓਕੇ ਡੋਂਟ ਕਮ ਅੱਛਾ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜੀਜਾ ਜੀ ਅੱਜ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਖਾਣਾ ਨਹੀਂ ਖਾਣਗੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਇਕੱਲੇ ਖਾਣਾ ਖਾ ਲਵਾਂਗੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਗੱਲ ਹੀ ਕਿਹੜੀ ਹੈ ਗੱਲ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਾਣੇ ਤੇ ਬੁਲਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਔਰ ਆਪ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਦੇ ਇਸ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਓਹੋ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਵਾਲੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਟੈਲੀਫੋਨ ਦਫ਼ਤਰ ਤੋਂ ਆਇਆ ਨਾ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਜੀਜਾ ਜੀ ਦਫ਼ਤਰ 'ਚ ਬਿਜ਼ੀ ਨੇ ਹੀ ਇਜ਼ ਅ ਬਿਜ਼ੀ ਮੈਨ ਹੈ ਐ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਖਾਂਫਾ ਗੁੱਸਾ ਕਰੀਦਾ ਹੁੰਦਾ ਗੁੱਸਾ ਕਿਉਂ ਨਾ ਕਰ ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਸ਼ਾਦੀ ਦੀ ਸਾਲਗਿਰਾ ਹੈ ਲੰਚ ਤੇ ਲੰਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਡਿਨਰ ਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਾਂਗਾ ਓਹੋ ਐਵੇਂ ਪਾਗਲ ਨਹੀਂ ਬਣੀਦਾ ਹੁੰਦਾ ਛੋਟੀ ਛੋਟੀ ਗੱਲਾਂ ਮੈਂ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰ ਅੱਜ ਸ਼ੁਭ ਦਿਨ ਹੈ ਤੇਰੀ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਅੱਥਰੂ ਚੰਗੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਅਰੋੜਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕਰੋੜਪਤੀ ਬਣਨ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਪਤੀ ਗਵਾਚਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਰੋੜਾ ਸਾਹਿਬ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਗਵਾ ਸਕਦੇ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹੋ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਦੁੱਖਾਂ 'ਚ ਗਵਾਚੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਕਾਲਤ ਕਰਦੇ ਹੋ ਉਹ ਕਰਨ ਨੂੰ ਕਰਨੀ ਬਲਕਿ ਸਰਾਹ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਇਹ ਕਦੇ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਸਰਾਹ ਸਰਾਹ ਰਹੇਗੀ ਔਰ ਇਹ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਕਰ ਰਹੇਗਾ ਜਿਹਦੀ ਮਾਲਕਨ ਮੇਰੀ ਲਾਡਲੀ ਭੈਣ ਹੈ ਨਾ ਹੈ ਨਾ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਭੁੱਲ ਹੀ ਗਿਆ ਸੀ ਸਾਡੀ ਮਿਸ ਰੌਕਟ ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਕਾਲਜ ਗਈ ਹੈ ਓ ਕਾਲਜ ਗਈ ਹੈ ਕੀ ਗੱਲ ਮੈਨਾ ਆ ਪੰਚਰ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕਾਲਜ ਦੇ ਬਾਹਰ ਬੈਂਦਾ ਪੰਚਰ ਵਾਲਾ ਉਹ ਤਾਂ ਲਗਾ ਲੈਣਾ ਸੀ ਪੰਚਰ ਕਈ ਤਾਂ ਸੀਗੀ ਉਹਨੇ ਲਾਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਉਹਦਾ ਚੀ ਟਾਈਮ ਸੀ ਮੈਂ ਅੱਜ ਛੇਤੀ ਘਰ ਜਾਣਾ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਦੇਖਣ ਵਾਲਾ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਪਰ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਦੇਖਾਂ ਉਸ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਦੀ ਹਾਲਾਤ ਨੂੰ ਸੁਣਿਆ ਸੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਚਲੇ ਗਏ ਪਰ ਹਾਲਾਤ ਛੱਡ ਗਏ ਅੱਜ ਤਾਂ ਅੱਖੀ ਦੇਖ ਲਿਆ ਮੈਡਮ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸਾਰੇ ਵੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਦੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਪਰ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਕੀ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਪੰਕਚਰ ਲਾ ਪੰਕਚਰ ਅਜੇ ਤਾਂ 5 ਮਿੰਟ ਪਏ ਨੇ ਜੇ ਹੁਣੇ ਲਵਾਉਣਾ ਹੋਵੇ ਫੇਰ ਤੇ ਫਿਰ ਭਾਈ ਸੈਕਟਰ ਚਲੇ ਜਾਓ ਆਪਣਾ ਤੇ ਕੰਮ ਜ਼ਰਾ ਟਾਈਮ ਸਿਰ ਹੀ ਹੋਣਾ ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰੇ ਡੈਡੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਐਸ ਕਾਲਜ ਦੀ ਹਰ ਘੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਸ਼ਾਰੇ ਨਾਲ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਮੈਡਮ ਇਹ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਛੋਟਾ ਕਰ ਲਿਆ ਸਿਰਫ ਕਾਲਜ ਦੀ ਨਹੀਂ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਹਰ ਘੜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਡੈਡੀ ਦੇ ਇਸ਼ਾਰੇ ਨਾਲ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੇਰੀ ਘੜੀ ਵੀ ਇਸ਼ਾਰਾ ਸਮਝ ਗਈ ਹੋਏਗੀ ਹਾਂ ਪਰ ਅਜੇ 1.5 ਮਿੰਟ ਪਿਆ ਹੈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਚਾਹ ਪੀਓ ਆ ਪ੍ਰੇਮ ਬਈ 2 ਕੱਪ ਚਾਹ ਦੇ
पत्ती पाई जरा रोक के ते दूध ठोक के आहो। ओए आ की कर रहे हो? ओए गिलास साफ कर दा उस्ताद। ओए गिलास साफ कर रहे हैं कि झग्गा साफ कर रहे हैं? सौरिया जिदा दा तू विंगा टेढ़ा ओदा दे तेरे विंगे टेढ़े कम। जा फटाफट चाह दे क्या उन्होंने। चल हाँ लो जी चाह। हाँ हाँ लो जी लो। I don't want। मैं समझ गया तो आटे वर्गे अमीरा नू सड़ते खड़े होकर चाह पीना चंगा नहीं लगता, पर मैडम मेरी छोटी जी दुकान है। जिस तरह तुसी वड्डे वड्डे स्टोरों च बैठ के ठंडा जा चाह पी लेंदे हो, उसी तरह मेरी दुकान च पी लो, कोई कहानी नहीं। ओ वाह, अज ते साडे यार ने पूसरी चोटी दे नक च नथ पा दित्ती। ओ वाह अमरजीता, मन गए तेनू काका खा मलाइयां, असीं तां चाणू बाले देन जोगे रह गए आ। किन्ने पैसे होए? 75 पैसे मैडम। पहले तां 50 पैसे लैंदी सी। पहला सॉल्यूशन दी डब्बी भी 60 पैसे दी हुंदी सी, अजकल ओह भी 100 रुपए दी हो गई है। छट ना मीना, क्यों छोटे आदमी दे मुंह लग रही है? एले 2 रुपए। आ लो 75 पैसे। चाह दे पैसे भी कट ला। डोंट इंसल्ट मी मैडम, बट इस स्टोरों ते चाह पी के तुसी पैसे देंदे हो। चल मीना लेट्स गो। किशन लाल दा कारोबार बहुत फैलिया होया है, वो कर बैठ के नहीं चल सकता। मामा जी। ओहो मिस रॉकेट, हाउ आर यू? हाउ आर यू? कम ऑन सिट। आज देर कर देती बेटा। अरे मामा, आज एक अजीब जानवर नवाब पै गया। की होया? मेरी सहेली दे साइकिल दा टायर पंक्चर हो गया। कॉलेज दे सामने एक साइकिल दुकान है ना, ओथे से पंक्चर लवान चली गई। पता पंक्चर वाला की कहंदा मम्मी? की कहंदा? कहंदा ए मेरा टी टाइम है, इस वेले मैं पंक्चर वंक्चर नहीं लांदा। ही इज ग्रेट। अपनी दुकान का नाम पता की रखा? किसी? हाँ, graduate cycle repair workshop। He is the greatest। वो की गुफ्तगू हो रही है बाबे? हो गुफ्त गु किस चीज नहीं होनी है अमरजीत, इस नड्डे ते अत्याचार हो गया है। अत्याचार? हाँ, एक थे होटल ने कोल आइसक्रीम पिया खाना सी, उठो एक नड्डी लंगी वो जानी जानी इस वाल तक आस ते आज के चली गई। फिर ए नड्डी ने पीछे पीछे आगे जाके नड्डी ने पीछे तक आ ते फिर असी, ये भी अच्छा अगे जाके नडी फिर पीछे तकिया ते असी, ए भी असया ते फिर अगे जाके नडी अपने घर च वड़ गई। फिर की होया? ओ दरवाजा बंद कर दिता। अच्छा। ए सोचा अपने मां प्यो ना ले आवे। ठीक है। पर उस नडी ने के कीता, दरवाजा खोलिया फिर असी दरवाजा बंद कर दिता। मैं आखना ए पूछना चाहना, जद उस दरवाजा ही बंद करना सी ते उसनी माऊ ना सिर वो असी क्यों? असी क्यों? मैं पूछना चाहना, इतना बेड़ा कर कर दिता, ए बेचारा कुकड़ बन के ऐसा कोल बह गया। अमरजीत हुन तू ही दस, इस उम्र विच नड्डा नड्डी की वेख के पेंचर क्यों हो जाना है? चोरी छुप नैन मिलावे, जद जो बनदी रुते आवे मुंडा चोरी छुप नैन मिलावे, कुड़ी हथ के नीमिया पावे ता समझो मामला गड़बड़ है, मामला गड़बड़ है। जद जो बनदी रुते आवे मुंडा चोरी छुप नैन मिलावे, कुड़ी हथ के नीमिया पावे ता समझो मामला गड़बड़ है, मामला गड़बड़ है।
पूछ किसे गबरू दे मुते आउंदी है जद कल्या रहण दी आदत मनू पौंदी है जद चढ़ी जवानी शोर शराबा पौंदी है फिर नमे खून दी लाली रंग वखाउंदी है मुंडा कुड़ी नू सहन ता मारे आजा हुस्न दिए सरकारे मुंडा कुड़ी नू सहन ता मारे आजा हुस्न दिए सरकारे ओ कुड़ी सैंडल जदों उतारे ता समझो गड़बड़ है शीशे मूरे बैके देर लगाने लगे जद बौंदी बौंदी वाल ते गाना गाने लगे जद चलन वेले चाल दरा मटकाउण लगे फिर घर विच चैन न आवे कुड़ी बिंद चट बार न जावे फिर घर विच चैन न आवे कुड़ी बिंद चट बार न जावे ओ मुंडा गली च फेरियां पावे ता समझो मामला गड़बड़ है मामला गड़बड़ है मोहल्ले वाले गल्ला कर दे ने जैसा मुंडा आप हो जे कर दे ने कुड़ी किधर दी चंगी भूखा पर दे ने फिर कुड़ी मुंडे दे मापे लड़ लड़ मर दे ने जद मियां बीवी राधी ताकी करे काका दी जगनिया बीवी राधी ताकी करे काका दी ओ जदों पुलिस कराउंदी शादी ता समझो गड़बड़ है गड़बड़ है गड़बड़ है मामला गड़बड़ है मामला गड़बड़ है मामला गड़बड़ है मामला गड़बड़ है डे 12 बजे तक मेरी जनानी ने पानी गर्म करके दिता नहाने वास्ते नहीं जी ओ झूठे भांडे मांजण वास्ते ओए ओ झूठे भांडे तो मेनू याद आया मेरी भैन ने तो हले मुंह ही झूठा कीता होना आज रखड़ी है मेनू उड़ीकदी होनी है मुन्नी तू होर ना उड़ीक तू मेनू रखड़ी बन बड़े भाई होनी आज फेर गड्डी चढ़े होने आ मेरा भी टाइम एवें खराब करेंगी ओने नहीं आना आना नहीं आना किवें नहीं मैं ता आया खड़ा ते नाले नाले मैं तेरिया सारिया चुगलियां सुन लिया जेरिया तू पैन कोले कर दे छोड़ दिया मैं सब कुछ तेरे को देख लिया तुसी मेरिया चुगलियां करी जाते सी अब मैं पी के ना होता था और की करता जेरे कर तो बड़े प्राधिया चुगलियां होन वो आदमी पी के ना होता और की करूँगा बड़े भाई यार आज ते नागा पालंदा ओए चुप कर ਓਏ ਵੱਡੇ ਭਰਾ ਦੀ ਚੁਗਲੀ ਕਰਦਾ ਤੈਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਓਏ 25-25 ਪੈ ਦੇ ਕੱਪ ਵੇਚ ਕੇ ਤੂੰ ਮਿਸਤਰੀ ਪੂਰੇ ਚੰਦ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੋਲਦਾ ਤੂੰ ਤਾਂ ਸ਼ਰਮ ਹੀ ਵੇਚਦੀ ਕਮਲਿਆ ਨਾਲੇ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਮੈਂ ਨਾਗਾ ਪਾਇਆ ਅਜੇ ਤੱਕ ਕਿਤੇ ਕੰਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਇਹ ਕੰਮ ਦਾ ਨਾਗਾ ਪਾਊਂਗਾ ਇਹਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਇਹਨੂੰ ਮੇਰੀਆਂ ਚੂਰੀਆਂ ਕਰਦਾ ਭੈਣ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹ ਵੀ ਰੱਖੜੀ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਮੁੰਨੀ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਰੱਖੜੀ ਬੰਨ ਓਏ ਠਹਿਰ ਜਾ ਭੈਣੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤੌਰ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਸਿੱਖ ਲਓ ਕੋਈ ਵੱਡੇ ਭਰਾ ਹੁੰਦੇ ਤੂੰ ਰੱਖੜੀ ਬਣਾਉਣਾ ਤੈਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਨਾਲੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਿਰ ਟਾਕੇ ਆਇਆ ਪਹਿਲਾਂ ਸਿਰ ਤਾਂ ਟਾਕੇ ਆ ਸਾਲਿਆ ਫੇਰ ਗੱਲ ਕਰੀ ਲੈ ਭੈਣੇ ਬਣ ਰੱਖੜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਟਿੱਕਾ ਲਾ ਦੇ ਟਿੱਕਾ ਲਾ ਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਟਿੱਕਾ ਠੀਕ ਹੈ ਸਾਈਕਲ ਤੇ ਨਵਾਂ ਹੈ ਟਿਊਬ ਵੀ ਨਵੀਂ ਹੈ ਇਹ ਪੰਕਚਰ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋ ਗਏ ਉਸਤਾਦ ਆ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ
यही तो मैं देख रहा कि मामला गड़बड़ है। ओ किदा उस्ताद सौरिया, ये हाथियां ते सवारी करने वाली राजा दी थी, आज चूहे ते सवारी कर ली कुछ समझे? लगता तुहाडे नाल किसी ने मजाक किया। अच्छा, किसी ने मेरे नाल मजाक किया? मेरा मतलब है तुहाडे साइकिल दी हवा कट दित्ती। ओ, साइकिल दी हवा कट दित्ती? किन्ने पैसे होए? देखो मैडम, हवा भरदे कोई पैसे नहीं, सिर्फ पंचर लाउण दे पैसे लेना। अच्छा, पूरन चंद। हाँ जी। तेरी बनाई गरारी मैं विलायत भिजवाती है, जो पास हो गई तो मैं तेन शराब ही नवा देंगा। मैं क्या जी, फिलहाल मुंह हाथ धोने ही बंदोबस्त कर दियो। वर्मा जी। जी। एदा मुंह धोवा दियो। ठीक है। चलो शर्मा जी। वर्मा जी। ओहो, गरारी बनाओ तो इन्हों का ना ही औखा है जी। चलो शर्मा जी। ओ वर्मा जी, सारे मुल्क ना के होसी मैनू नहीं पता। क्यों? नौजवान नड्डे नड्डी कोई जानी पियो सी, किसी नी मां भैन के आखने नहीं पता, टोटा जा रहा है। असने पे हो दूर फिटे मुत्ता ने, ये पास है कोई ऐसा नहीं, टोटा जा रहा है। जलंधर बस अड्डे ते कहने पुरजा जा रहा है। दस नड्डी पे जानी शरीफ, लोग कहने पुरजा जा रहा है। होया के अमरजीत, मैं बस विच बह गया। जिस वेले बस विच बह गया, पांच छह जनानियां बैठी सन, एक बदमाश जिहा मुंडा इस तरह मुछ रखिया सी। ले दस। ओ बस ने भी चा के भी खड़ा हो गया। हेलो, एक बदमाश नड्डा पूछना, ओए है कोई पुरजा? ओ ते कुड़ी बारे पूछ रहा सी, ओ कहना नहीं है। उतर गया ते चले गए। ओ बेचारिया पांच शरीफ जनानिया चल, ओ बेचारिया कहन लगिया, भैन जी उतरो उतरो, ये बस नहीं जानी, इस बीच तो कोई पुरजा ही नहीं है। आज मैं देखनी वड्डे सूला वाले नु। लगता है कोई दुश्मन तुहाडी साइकिल दे पिछे पिया, उस दिन हवा कर दित्ती सी, अज 10-15 पंचर कर दित्ते। तैनू की, तू पंचर ला। मैडम, जिन्ने पैसे दे पंचरां ते लगणगे उन्ने पैसे तो कट तां साइकिल दी नवीं ट्यूब आ जाएगी। अच्छा, फिर नवीं ट्यूब पा दे। माफ करना, होता बाजारों ही लेनी पएगी। किन्ने पैसे लगणगे? 7-8 रुपए लगणगे। आले जेदे पिछे ने पंक्चर किते सी, वो तो चला गया, हुण मैं की करा? एक चा, हाँ, दूध चीनी रोके ते पत्ती ठोके। उस्ताद जी, पत्ती ठोके। ओए मैनू पता है पत्ती ठोके। अबा, आ आ आ। ए कुड़ी, अपने अमरजीत नल पढ़ दी है। ओए, एदा भी ना पूछ के आई। अच्छा जी। मैनू लगदा एदा भी खाते ते ना चढ़ाना ही पैना है। चा जी, चा जी। थैंक यू। ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਂ ਕੀ ਹੈ ਜੀ? ਕਿਉਂ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਪੁੱਛ ਕੇ ਤੂੰ ਕੀ ਲੈਣਾ? ਗੱਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਰਡਰ ਦਿੱਤਾ ਨਾ ਚਾਹ ਦਾ, ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਪੱਕੇ ਗਾਹਕ ਹੀ ਆਰਡਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਂ ਆਪਣੀ ਕਾਪੀ ਵਿੱਚ ਚੜਾਣਾ, ਤੇ ਆਪਣਾ ਨਾਂ ਦੱਸ ਦਿਓ ਜੀ। ਇੱਕ ਕੰਮ ਕਰ, ਉਹ ਸਾਈਕਲ ਵਾਲੇ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਪੁੱਛ ਲੈ ਜੀ। ਅੱਛਾ ਜੀ। ਉਸਤਾਦ, ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਸਾਡੀ ਕਾਪੀ 'ਚ ਨਹੀਂ ਚੜ੍ਹਨਾ। ਕਿਉਂ? ਲੱਗਦਾ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਤਾਂ ਸਾਈਕਲਾਂ ਵਾਲੇ ਦੀ ਕਾਪੀ ਵਿੱਚ ਚੜ੍ਹ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਚਾਹ ਦਾ ਕੱਪ ਚੱਡੇ ਨੂੰ ਦੇ ਦੇ। ਲਿਆ ਫੜਾ। ਲਓ ਜੀ, ਇਟਸ ਰੈਡੀ। ਤੂੰ ਤਾਂ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਬੋਲ ਲੈਂਦਾ, ਕਿੰਨਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੋਇਆ?
एमए दा स्टूडेंट हां जी। अच्छा केड़े कॉलेज पढ़दा? एसी कॉलेज। ते ना पढ़न लिखन तो बाद तू ए काम करदा? मैडम काम माड़ा जा चंगा हो सकता है पर छोटा बड़ा नहीं। लोहार दा पुत्र हां, मेहनत मेनू विरासत च मिली, फिर इस काम च मैं पढ़ाई दा सारा खर्चा भी ते चलाउणा। वेरी गुड। किन्ने पैसे होए? 50 पैसे। सिर्फ 50 पैसे? जी हां, सिर्फ चाह दे जिदा ऑर्डर तुसी दिता सी। ते जड़ी तू मेहनत कीती ओदे? हवा भरन दे ते ट्यूब बदलन दे पैसे मैं स्टूडेंट्स कोलों नहीं लैंदा। क्यों? इट्स माय प्रिंसिपल। की गल है? ओ पंचर लोन आई थी। चल चली। हाँ मामा जी, वो साडे कॉलेज च एमए च पढ़दा ते नाले अपनी पढ़ाई दे खर्चे दे वास्ते पार्ट टाइम साइकिल दी मरम्मत भी करदा। तुझे एली? हाँ, ते नाले बड़ी फकर नाल कहंदा कि मैं तो लोहार दा पुत्तर हां, मेहनत करना तो सानू विरासत च मिलया। वाह, ऐ होई ना पंजाबियां वाली गल। नाले मामा जी कहंदा कि कोई भी काम चंगा या माड़ा तो हो सकदा पर छोटा या वड्डा नहीं। वाह वाह वाह, ए है एजुकेशन दा असली फायदा। बड़े उच्चे ख्यालात ने मुंडे दे, जे साडे हिंदुस्तान दे हर नौजवान दे एहो जे ख्यालात हो जान ते साडा मुल्क कितों तो किथे पहुंच। किटी, मैं इस मुंडे नु मिलना चाहवांगा इसे वेले, हुणे हुणे। पर इस वेले तो पता नहीं किथे होएगा, कल मिला देंगे। वेरी गुड, आई लव टू मीट दिस यंग मैन। जैकेट दे पालू, तू पैसे दा होर कटेन देन ले। भाई मैं पैसे की तू कटा? की गल है? तुसी प्रॉब्लम खड़ी कर देने हो, पैसे कटो पैसे कटो। मेरे कोलो जिस आचक ने पैसे मंगने होन, मैं हाथ जोड़ के बेनती करना, पहली तरीक ने कोल कोल मंगया करो। वो क्यों भी? भाई ऐसा ने लाला जी ने मनिया डराने ने बाद विच खत्म हो जाने। जान तो है छड़ो यारे की पंजियां दसियां ने डेन में दे चक्कर च पाए हो। आज सारा यार पहली बार अपनी महबूब में मिल चले। ये ठीक है। आला भाई बन गए तेरा काम? आला वीर भाई। वीर भाई क्या बात है, मजा आ गया। अच्छा मजीत, तू अपना मफलर इसने गले पा दे, चंगा लगसी। ओन पे लगना है मोटरसाइकिल नहीं, अगली लाइट टूटी पई है। बनवा ले बनवा ले, मफलर पा के हीरो बन जा। ओए असी तो अपने यार नु दूल्हा बना के भेजांगे। ओ मेरा यार बना है दूल्हा, फूल खिले हैं दिल के, शादी भी शादी हो जाए, प्रार्थना करो सब मिलके। ओ वड़े भाई, तेरा ब्याह नहीं हो सकता जब तक तू शराब पीनी नहीं छटनी। ओए चुप कर, शराब आपदी था ते ब्याह आपदी था। ओए कमले किथे ले गए भी, जेड़े शराब पींदे उन्हां दा ब्याह नहीं हो सकता। तेरे ख्याल साडे देश जेड़े शराब पींदे है वो कमारे फिरदे है। ओए नाले गल सुन, पहला मैं तो भाई शराब पीना है, मेरा ब्याह तो नहीं हो सकता। पर साला तू तो शराब नहीं पींदा, तेरे केड़ा साकर वाले मुड़ी जांदे है। अमरजीत पीरियड खाली है, चल कप कप चाह पी जाइए। ये क्यों दोनों पीरियड खाली ने? पर इनू बेल किथे? ये तो साइकिलों पेंचर लाऊ। इस माड़ी गल की है? ये गल नहीं, ये तो पिंड जाके भी ट्रैक्टर किराए ते लैके लोगों के खेत बांदा। He is great. He is वाकई great. प्रेम जी? हाँ जी। ओए, हाँ जी। प्रेम जी, ओ सामने वाले दुकान कितने चले गए? ओ जी स्टेट ऑफिस वाले मामे आए सी, ओ जी दुकान चुक के ले गए। ते अमरजीत कितने है? अमरजीत? ओ तो आ बैठा है। अमरजीत? हाँ। अरे, ऐसे बैठा की कर रहा? चल मेरे नाल। चल, चल चल। आनंद साहब, एक पासे तो सरकार बेकारी नूं खत्म करना चाहती है और दूजे पासे थोड़े कर्मचारी इन विधान ते लगे हुए। सर सब मैं थोड़ी गल समझे नहीं। सर मतलब ये है, दिस यंग मैन इज लर्निंग वाइल अर्निंग। ए मुंडा अमरजीत एमए दा स्टूडेंट है और अपनी पढ़ाई दे खर्चे दे वास्ते सड़क दे किनारे साइकिल दी मरम्मत करता है पर पंचर लांदा है, और थोड़े कर्मचारी एदा सामान ही चुक लिया। वकील साहब, चंडीगढ़ प्रशासन दी अभी कुछ मजबूरियां ने, जे असीं सख्ती ना वरतीए
تے لوگوں نے تو کھل مل جائے گی ہر درخت دے تھلے ایک دکان بن جائے گی تے ہر سڑک تے ایک بازار لگ جائے گا اٹ از ناٹ پاسبل میں تھوڑے نال پوری طرح سہمت کرنا ہے لیکن جڑے نوجوان اپنی محنت نال اپنے پیروں تے کھڑے ہو کے کچھ بننا چاہندے نے کچھ نہ پیدا کرنا چاہندے نے میری رائے چ انہاں نال ضرور کچھ رائے ہونی چاہیے سیل صاحب قانون دی نظراں وچ سب برابر نے معاف کرنا سر ایتھے میں تھوڑا سہمت نہیں کرتا کیونکہ قانون وچ پچھڑی ہوئی جاتیاں نوں اور کمزور ورگ نوں کچھ رعایتاں ملیاں نے اے منڈا لوہار جاتی دا ہے اس لئی رعایت پورا حقدار ہے معاف کرنا سر میں لوہار ہون دے ناطے کسی قسم دی رعایت یا سہولت نہیں چاہندا میری ذات کسی بھی ذات تو چھوٹی یا نیویں نہیں مینوں لوہار ہون دا فخر ہے میں محنت کش ہاں تے محنت کرن دا اپنا حق منگدا ہاں صرف حق مسٹر امر تواڈے محنت دے جذبے نوں مکھ رکھدے ہوئے میں چندی گڑھ پرشاسن نوں ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਪੱਕੀ ਦੁਕਾਨ ਅਲਾਟ ਕਰਨ ਦੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸਰ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸੋ ਨਾਈਸ ਆਫ ਯੂ ਸਰ ਸਿਰਫ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰਟਨਲੀ ਹਾਂਜੀ ਛਾਬੜਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਆਰਡਰ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਗਰਾਰੀਆਂ ਤਿਆਰ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਹਨ ਹਾਂਜੀ ਮਾਲ ਵਕਤ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਜੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਹੈਲੋ ਤੁਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਕਦੋਂ ਆ ਰਹੇ ਹੋ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਮਿਲੇਗੀ ਅਸੀਂ ਨਾ ਹਮ ਪਰਦੇਸੀ ਪਰਦੇਸੀਆਂ ਸੇ ਪਰਦਾ ਕੈਸਾ ਨਾਜ਼ਨੀਨ ਹਮ ਤੁਹਾਰਾ ਸ਼ਵਾਬ ਦੇਖਨੇ ਕੇ ਮੁੰਤਜ਼ਿਰ ਹੈ ਉਠਾ ਦੋ ਪਰਦਾ ਦਿਖਾ ਦੋ ਜਲਵਾ ਚੁੱਪਾ ਜਲਵੇ ਨਾ ਪੁੱਤਰ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਰੱਬ ਨਾ ਨਾਲ ਲੋ ਬਾਈ ਆਤੀ ਨਹੀਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਲੱਖ ਲਾਣਾ ਤੀ ਚੁੱਪ ਯਾਰ ਅੱਜ ਰਾਤੀ ਡਰਾਮਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਡਾਇਲੌਗ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਤੇ ਤੂੰ ਵੀ ਚਾਪੜਾ ਚੱਕਰ ਪਾਈ ਜਾਣਾ ਕਿਡੀ ਪਰਸੋਂ ਕਾਲਜ ਚ ਵੈਸਟਰਨ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਲੋਕ ਨਿਤ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਚਾਹਨਾ ਕਿ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਵੈਸਟਰਨ ਵਿੱਚ ਪਾਰਟਨਰ ਬਣੇ ਸ਼ਟ ਅਪ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਰਗ ਰਗ ਤੋਂ ਵਾਕਿਫ ਹਾਂ ਅਫਸੋਸ ਤਾਂ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿਡੀ ਕਿ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਹਰ ਰਗ ਤੋਂ ਵਾਕਿਫ ਨਹੀਂ ਕਿਡੀ ਅੱਜ ਤੱਕ ਮਿੱਕੀ ਦੇ ਹੱਥ ਚੁੱਕਣ ਦੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਜੁਰਅਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਅਗਰ ਤੇਰੇ ਉਹ ਹੱਥ ਮਿੱਕੀ ਦੇ ਗਲੇ ਵਿੱਚ ਪਾਹਾਂ ਦਾ ਹਾਰ ਬਣ ਕੇ ਨਾ ਪਏ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਮਿੱਕੀ ਨਹੀਂ ਅਮਰਜੀਤ ਅੱਜ ਤੇ ਮਜਾ ਆ ਜਾਈ ਸੀ ਅਮਰਜੀਤ ਇਹ ਕੀ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਹੌਸਲੇ 'ਚ ਕੋਈ ਕੁੜੀ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੀ ਜੇ ਬੱਚੂ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਰਿਪੋਰਟ ਵਾਰਡਨ ਅਫਸਰ ਨੂੰ ਕਰ ਦਿਆਂ ਨਾ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਹੌਸਲੇ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦੇਣਗੇ ਤੇ ਤੇਰੀ ਵਰਿਆਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਹੋਈ ਇੱਜ਼ਤ ਮਿੱਟੀ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਇਹ ਉਮੀਦ ਨਹੀਂ ਸੀ ਓਏ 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 ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਬਦਮਾਸ਼ ਤੇ ਬੱਚ ਚੱਲਣ ਕੁੜੀ ਲਈ ਫਿਰਨਾ ਹੈ ਓਏ ਤੈਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਇਹਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਆਉਣੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਜਾਣੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਤੇਰੇ ਵਰਗੇ ਬੁੱਢੇ ਨਾਲ ਅੱਖ ਮਲਾਣੀ ਨਹੀਂ ਓਏ ਓਏ ਸੂਰੀ ਤੂੰ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਬਾਪੂ ਛੇਤੀ ਕਰ ਆਪਾਂ ਕਿਤੇ ਲੇਟ ਨਾ ਹੋ ਜਾਈਏ ਲੈ ਮੈਂ ਕੋਈ ਲੇਟਣ ਲੱਗੀ ਹਾਂ ਓ ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਚੌਕੀਦਾਰ ਦਿਨ 'ਚ ਤੈਨੂੰ ਇੰਨੀ ਵਾਰੀ ਵੇਖਦਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਪਛਾਣ ਸਕਿਆ ਹੋਰ ਕੌਣ ਪਛਾਣੂਗਾ ਲੈ ਜ ਤੇਰਾ ਫੈਂਸੀ ਡਰੈਸ 'ਚ ਪਹਿਲਾ ਨਾਮ ਪੱਕਾ ਵਿਚਾਰਿਆ ਵੱਲੋਂ ਅਸੀਂ ਆਈ ਹੋਈ ਮਹਿਮਾਨ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨੌਜਵਾਨ ਸਾਥੀਓ ਹਰ ਦੇਸ਼ ਹਰ ਕੌਮ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਗੀਤਾਂ ਆਪਣੇ ਨਾਚ ਤੇ ਮਾਣ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਜੋ ਆਈਟਮ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉਹ ਹੈ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਨਾਚ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਲੋਕ ਗੀਤ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਵਿੱਚ ਕੋਕਰੂ ਤੇ ਵਾਲੀਆਂ ਵੀ ਗਈਆਂ ਰੇਸ਼ਮੀ ਦੁਪੱਟੇ ਡੋਰੇ ਜਾਲੀਆਂ ਵੀ ਗਈਆਂ ਕੁੰਡ ਵੀ ਗਏ ਤੇ ਕੁੰਡ ਵਾਲੀਆਂ ਵੀ ਗਈਆਂ ਚੱਲ ਪੈ ਮਲੇ ਤੀ ਬਾਣੇ ਹੋ ਕੀ ਬਣੂ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਵਾਗਰੂ ਜਾਣੇ ਕੀ ਬਣੂ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਵਾਗਰੂ ਜਾਣੇ ਕੀ ਬਣੂ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਹਾਏ ਕੀ
टिका खूही दे पानी दा साब केड़ा चले तेरी जवानी दा जेड़े पत जामे तुम कारा पेंदियां नी अड्डी नाल तेरियां पजे बखेंदियां बड़ी ये मजा जेने मजार फुलगी गिद्दियां दी रानी फैशन च रुलगी सुन दे गरे दी गाने की बनु दुनिया दा सच्चे पाथिया वागरू जाने की बनु दुनिया दा सच्चे पाथिया वागरू जाने की बनु दुनिया दा ए ਕਿਹੜੀ ਗੱਲੋਂ ਕੱਟਨੇ ਹਰ ਵੇਲੇ ਚੜਦੇ ਮੁੱਛਾਂ ਨੂੰ ਵੱਟਨੇ ਮੁੱਕਿਆ ਤੇ ਆਪਾਂ ਬਾਉਣੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਦਾ ਮੁੱਛਾਂ ਉੱਤੇ ਦੌਰ ਵੱਡਿਆ ਸ਼ਕੀਨਾਂ ਦਾ ਬਾਪੂ ਫਿਰ ਖੇਤਾਂ ਵਿੱਚ ਨੱਕੇ ਮੋੜਦਾ ਮੁੰਡਾ ਪੜ ਕਾਲਜ ਡੱਕਾ ਨੀ ਤੋੜਦਾ ਚੰਗੀਆਂ ਪੜ੍ਹਾਈਆਂ ਤੋਰਾ ਫੇਰਾ ਮਿੱਤਰੋ ਬੱਸ ਦੋਵਾਂ ਥਾਵਾਂ ਉੱਤੇ ਡੇਰਾ ਮਿੱਤਰੋ ਯਾ ਠੇਕੇ ਯਾ ਠਾਣੇ ਉਹ ਕੀ ਬਣ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਵਾਗਰੂ ਜਾਣੇ ਕੀ ਬਣੂ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਵਾਗਰੂ ਜਾਣੇ ਕੀ ਬਣੂ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਹੈਲੋ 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 ਥੈਂਕ ਯੂ ਕਰਨ ਨੱਡੀਆਂ ਆ ਗਈਆਂ ਬੱਲੇ ਤੋਂ ਅੰਗਰੇ ਵੱਡੀਆਂ ਆਈ ਡੋਂਟ ਲਾਈਕ ਦੀ ਪੰਜਾਬੀ ਹਿੰਦੀ ਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਸਾਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਦਿੰਦੀ ਨੂੰ ਹਰ ਬੋਲੀ ਸਿੱਖੋ ਸਿੱਖਣੀ ਵੀ ਚਾਹੀਦੀ ਪਰ ਪੱਕੀ ਵੇਖ ਕੇ ਕੱਚੀ ਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਡਿਸਕੋ ਦੀਵਾਨੀ ਏ ਨੰਗੇ ਕੱਜਨੀ ਲੋਕੀ ਤੇਰਾ ਵੇਖਦੇ ਤਮਾਸ਼ਾ ਅੱਜ ਨੀ ਤੂੰ ਰੰਗ ਰਲੀਆਂ ਮਾਰੇ ਕੀ ਬਣੂ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਵਾਗਰੂ ਜਾਣੇ ਕੀ ਬਣੂ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਵਾਗਰੂ ਜਾਣੇ ਕੀ ਬਣੂ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਨਸ਼ਿਆਂ ਨੇ ਪੱਟ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਗੱਭਰੂ ਧੜਕਣ ਹੱਡੀਆਂ ਵਜਾਉਣ ਡਮਰੂ ਬੋਲਦੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਭੁੱਲ ਗਏ ਲੱਸੀ ਦੇ ਪਿਆਕ ਚਾਹਾਂ ਉੱਤੇ ਡੁੱਲ ਗਏ ਸਿਆਸਤਾਂ ਨੇ ਮਾਰ ਲਈ ਜਵਾਨੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਦਿਲ ਮਿਲ ਕਿਤੇ ਅੱਖ ਹੋਰ ਲੜਦੀ ਸਾਦਾ ਕਰ ਮਾਣ ਕੀ ਭਰੋਸਾ ਕੱਲ ਦਾ ਬੁਰਾ ਨੀ ਮਨਾਈ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਦਾ ਕਹਿ ਗਏ ਨੇ ਲੋਕ ਸਿਆਣੇ ਕੀ ਬਣੂ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਵਾਗਰੂ ਜਾਣੇ ਕੀ ਬਣੂ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਵਾ ਮੈਂ ਕਿਹਨੇ ਕਦੀ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਬਾਹਾਂ ਮੇਰੇ ਗਲੇ ਦਾ ਹਾਰ ਬਣ ਗਈਆਂ ਵੇਖੋ ਦਿਨ ਕਿੰਨੀ ਛੇਤੀ ਆ ਗਿਆ ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਹਰਕਤ ਬਹੁਤ ਮਹਿੰਗੀ ਪੈ ਗਈ ਹਰਾਮਜ਼ਾਦੇ ਜੀ ਜੀ ਪਰ ਕੇ ਚੀਖ ਪਰ ਤੇਰੀਆਂ ਚੀਖਾਂ ਸੁਣਨ ਵਾਲਾ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਗਿਦੜ ਪਾਹੇ ਜੀ ਮੂੜੀਏ ਤੇ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੈਨੂੰ ਕੰਨੇ ਦੀ ਭੋਰੀ ਵਾਂਗ ਨਾ ਚੂਸ ਗਿਆ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਮਿੱਕੀ ਨਹੀਂ ਅਮਰਦੀਪ ਪਿਆਰ ਦੀ ਹਾਏ ਐਮੀ ਪਿਆਰ ਦੀ ਫਿਰ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਵੀ ਲੈ ਜਾਓ ਐ ਲੋ ਹਾਏ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਭੈਣਾ ਸਮਾਨ ਲੱਗਣੀ ਆ ਹਾਏ ਹਾਏ ਪਿਆ ਕਰਨਾ ਮੁਆਰ
बेटी आ मेरे नाम जे तुसी गल नूं वधाउणा ही चाहुंदे हो तां असीं तैयार हां अमरजीत असीं गल नूं वधाउण लई नहीं सगों कॉम्प्रोमाइज लई आए हां असीं अपनी गलती दी माफी मंगण आए हां तू किट्टी नूं कह दे कि पुलिस च रिपोर्ट ना कराए किट्टी नूं तुसीं चंगी तरह जानदे हो ओह किट्टी है किट्टी ओह मेरा क्या कहे मन्नेगी अज तो बाद किट्टी सिर्फ तेरा ही कहा मन्नेगी नाले तुसीं सारे कन्न खोल के सुन लो कि मैं अमरजीत नूं प्यार करदी किट्टी तैनूं सारे दे सामने नहीं कहना चाहिए इश्क नहीं कोई जुर्म जो दुनिया से छुपाए हमने तुझे चाहा है हजारों में कहेंगे वाह आ मुन्नी पूछती है कि तुहाडे लिफाफियां ते मोहरां किन्ने लाईयां तेरा जी करदा तेरे ला दईए ओ ना भरा मैनूं ते बरंगा ही रहण दिओ मार तुसीं अमरजीत तो खा के आया ते रोब मेरे ते मार दिया बकवास लगा रहे चार कप चाह बना ओ तू एक कप दे चार कर दे एक कप दे चार चाह पीनी है कि चाह दा इंजेक्शन लवाना है ए ओपन द बोर्ड मेरा मतलब दुकान कब तक खुली रहेगी भई उन्होंने मैं क्यों मारे उन्होंने मैनू छेड़िया सी हां अमुनी ओते माफी मांगे हां एक कुड़ी कौन है वो अपना जेड़ा चावला ना प्रेम ओदी भैन है अच्छा अच्छा हां मेरी भी भैन है बड़ी भी भैन है हां चल मोटी ओए ओए सारे वर्कर आपदे काम के नहीं ध्यान दियो कोई बंदा एक दूजे दे काम के नहीं ना देख के मैं दसा पर जा पर जा पर जा ए नी पता 12 नंबर दिया बनी जानी है के 14 नंबर दिया बनी जानी है आ ले लाओ काका लेबल लाओ जी ओए मैं क्या पाउंदूगा ओए कोई समझ है ना जी ओए बड़गी शराब दी दवाई ते हुण इहदी पीण दी किते नहीं बनाई चाहे पुलिस होवे चाहे बुढ़ा होवे चाहे माई ते चाहे पैर ते चाहे पाई ओए दिमाग काम करदा है पूरे चंद ग्राए वाले दा दिमाग है चार ग्राहका है चलो मर्जी पी लो मौज ही मौज है ले मैं जी बजवा ला लो जी ले आ भरा दे पक दे लेवल ला दे हाय हाय मर गया मैं दा बीमार हो गया मैं दा बीमार हो गया हां हाय डॉक्टर को ले जाके आया तंग ते देर लग गई उन्हें साले ने दवाई दे दी कहदा पी ले मेनू केड़ा दवाई चंगी लगदी है चा पानी ले गया मेनू लगदा डॉक्टर ने चारे खराका कहिया सी हाय ओ की होया भाई साहब ओए भाई नु कौन पुछदा है भाई दा बीमार होया फिरदा है ओफो मेनू लगदा तुसी कुछ खादा नहीं तुसी पहला रोटी खा लो ओए खाना मैं की सी मैं ता हले देखया भी नहीं कुछ मैं बीमार है डॉक्टर कोले जाके आया है भरा जी दवाई निर्णय काल जे नहीं पी दी ओए निर्णय काल जे क्यों नहीं पी दी ए दवाई मेरी है के तेरी है तुहाडी है बीमार मैं है के तू है ਤੁਸੀਂ ਹੋ ਡਾਕਟਰ ਉਹ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਹੈ ਉਹੋ ਹੀ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਤੂੰ ਆਪਣੀਆਂ ਚਾਹ ਪੇਚਣੇ ਗੱਲਾਂ ਕਿਉਂ ਦੱਸੀ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਤੂੰ ਆ ਲੋ ਭਰਾ ਜੀ ਪਾਣੀ ਓਏ ਇੰਨਾ ਪਾਣੀ ਲੈ ਕੇ ਆ ਕੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਅੱਗ ਭਜਾਉਣੀ ਹੈ ਡੋਲ ਮੜ ਜਾ ਪਾਣੀ ਆ ਲੋ ਓਏ ਹੋਰ ਡੋਲ ਮੜ ਜਾ ਪਾਣੀ ਰੱਖ ਦਵਾਈ ਜੋ ਪੌਣੀਆਂ ਵਿੱਚ ਡੋਲ ਦੇ ਭਰਾ ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਖੁਰਾਕਾਂ ਕਹੀਆਂ ਸੀਆਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਚਾਰੇ ਖੁਰਾਕਾਂ ਪੀ ਲਈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ फिर बीमारी जो जरो गड़ी नहीं है ना हुन ए तुसी सारी एको बारी पियोगे तुसी मेनू दवाई भी नहीं पीन देंदे कमाल दी गल है यार जे मरीज दवाई ना पियो तो और पियोगी तू मेनू राजी करके राजी नहीं मैं आगे ओके हो जाना पी लग गया ओए होए होए दवाई पीनी किन्नी औखी है ਭੈਣੇ ਲੈ ਤੂੰ ਐ ਕਰ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀਆਂ 11-12 ਰੋਟੀਆਂ ਪਈਆਂ ਲਿਆ ਇਹ ਵੀ ਮੈਂ ਖਾ ਕੇ ਦਿਖਾਵਾਂ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਦਵਾਈ ਪੀਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਭੁੱਖ ਬਹੁਤ ਲੱਗੂਗੀ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਸਾਰੀ ਰੋਟੀਆਂ ਮੰਗਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਢਿੱਡ
जागरा लिया देखिए तेरिया रोटियां भी आज मकाइए परे वैसे भूख भी जगी लगी है मापे तीदे जमदे ही उहदे बारे सोचना शुरू कर देंदे ने एक तुसी हो तीदे जवान मुंडे भी कुछ नहीं सोचते शीला प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड किटी नु इस वेले मेरे प्यार दुलार दी लोड़ ने उनु लोड़ है उहदे जिंदगी दे सुखां दी ते मैं जो कुछ कर रहा उहदे सुखां लई कर रहा है एक करोड़ रुपए दी जायदाद सब किदे लई किटी लई किटी मैनू तेरे वर्गी दोस्त मिल गई मैनू होर की चाहिदा पर मैनू तो चाहिदा की तू तेरा प्यार किटी जित्थों तक तू वधना चाहुंदी है ओ साडे दोहां वास्ते ठीक नहीं की करा दिल तो मजबूर है क्यों दसा
दो चार हो गई दोहां दे दिल दा दारू मेरी सरकार हो गई लाइयो की सोरी चोरी छरवी इजहार हो गई मेरा दिल तेरा होया अच्छा तलक मेरा दिल तेरा होया तेरा दिल मेरा होया दो दिल ने एक दिल हो एक दिल दोहां दा होया दो दिल ने एक दिल हो एक दिल दोहां दा होया हुण ते किड्डी बेटे कल मिस छाबड़ा लंदन तो आ रहे हैं जरा जल्दी तैयार हो जाएं एयरपोर्ट जाना तेरी मैं हाँ हाँ तेरा जाना बहुत जरूरी है है जड़ी फूलों की सजावट अपने हाथ नाल हो रही है लगता है कोई खास मेहमान आने वाला है हाँ भाई साहब आज वलायत तो अरोरा साहब के बिजनेस पार्टनर मिस्टर छाबड़ा आ रहे हैं करोड़पति ने करोड़पति आओ छाबड़ा साहब आओ मेरी बीवी शीला नमस्ते जी हेलो ऐ मेरे भाई साहब ने नमस्ते जी हेलो यानी कि मेरे साला साहब चंडीगढ़ दे मशहूर उल मारूफ वकील जिन्होंने आज तक कोई केस नहीं हारिया आज की गल है जीजा जी साले दी बड़ी तारीफ हो रही है करनी पैंदी है जी जोरू का भाई एक तरफ सारी खुदाई एक तरफ और छाबड़ा साहब ਤਾਨੂੰ ਸਾਡਾ ਸ਼ਹਿਰ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਿਆ ਹਲ ਤਾਂ 에어ਪੋਰਟ ਤੋਂ ਸਿੱਧਾ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਹੀ ਆ ਰਿਹਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਿੱਡੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰਾ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਘੁਮਾ ਦੇਗੀ ਕਿਉਂ ਕਿੱਡੇ ਓਕੇ ਡੈਡੀ ਆਓ ਜੀ ਹੈਲੋ ਅਮਰ ਅਮਰ ਥਿਸ ਇਜ਼ ਮਿਸਟਰ ਛਾਬੜਾ ਮਿਸਟਰ ਛਾਬੜਾ ਐਨੇ ਅਮਰਜੀਤ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਹੈਲੋ ਹੈਲੋ ਬਾਏ ਬਾਏ चंडीगढ़ का रॉक गार्डन है श्री नेकचंद जी की क्रिएशन दुनिया का एक अजूबा है वाकई दुनिया का बहुत बड़ा अजूबा है एदी जिन्नी ही तारीफ की जाए उन्नी घट है ना किटी हाँ अपना दिन तो बहुत मजेदार बीत गया व्हाट इज योर इवनिंग प्रोग्राम बाय द वे पढ़ांगी होर की व्हाट हाँ
किटी शाम का प्रोग्राम मैं आप बनावांगा राइट ओके नीना नक बिच नथड़ी पायो मैं भुल गई तुसी भुल ना जाना नी यारी नार बलो चाना लाए लाई बे कदरा नाल यारी लाई बे कदरा नाल यारी के टुटगी तड़क करके लाई बेकदरा नल यारी लाई बेकदरा नल यारी के टुटगी तड़क करके लाइया प्रगट होइया बज गए ढोल गारे नी लुक लुक लाइया प्रगट होइया बज गए ढोल गारे बोल पकाने औखे नी जो अंबरों लाने तारे सिर वटे जो सी वटाई यारा दी सरदारी के टुटगी तड़क करके के टुटगी तड़क करके सैया चुटने आईया नी सौन महीने पिपली पिंगा सैया चुटने आईया मिठे मिठे बोल बोल के दिल नू चिणगा लाइया झूठे झूठ गईया सब घर नू प्यार दिया तरहाइया जब झूठा झूठन दी आई मैं दतड़ी दी बारी के टुट गई तड़क करके के टुट गई तड़क करके रात बराते नी मैनू ऐसा सुपना आया नी एक दिन रात बराते नी मैनू ऐसा सुपना आया जिमें किसे परदेसी ने मैनू अपना समझ बुलाया उसने मेरा दुख सुख अपने हंजुआ नाल बचाया अख खुली ते नजर ना आया नैणा दा व्यापारी के टुट गई तड़क करके के टुट गई तड़क करके लाई बेकदरा नल यारी लाई बेकदरा नल यारी के टुट गई
टूट गई कड़क करके है के टूट गई कड़क करके है के टूट गई कड़क करके के टूट गई तड़क करके। That's right. सेठ जी नमस्ते जी। हाँ भाई पूरन चंद, तुसी मैंने याद किया जी। छाबड़ा साहब, ये है मिस्त्री पूरन चंद। गुराय वाला जी। हाँ हाँ गुराय वाला। मिस्टर पूरन चंद। हाँ जी। बहुत बहुत बधाई हो वे। तेरी गिरारी पास हो गई है। अच्छा जी। ते मैं विलायत तो तेरे भरा वास्ते तोहफा लिया। वाह जी वाह। ते तेरी सिस्टर वास्ते आ सेंट। वाह जी वाह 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 वाह। एक बेहतरीन तोहफा तेरे वास्ते लिया आ वेख। एक ही है जी। ए आपे खोल के देख ला। वाह जी जिया तोहफा लेना सी ते इना दी की लोड़ थी जी। ना वड्डे भाई नु तेरी लोड़ है ते ना मेरी। ओनू सिर्फ लोड है ते शराब दी। बाहर कर दई। नाले सुन, जे ओ आज शराब पी के आया ना ते मैं बिल्कुल नहीं ओदे नाल बोलना। मैं सौ खा के कह सकदा एक गल, मैं सौ खा के कह सकदा एवें नहीं। मैं सौ खा के कह सकदा कि अज मैं शराब नहीं पीती नहीं पीती नहीं पीती। ते होर की पीता है भरा जी? अज मैं पीती है विस्की, जेड़ी रूड़ी मार्क है ते देसी है ओनू शराब कहंदे है, इहनू कहंदे है बलैती, ते अज मैं बलैती पी के आया। मामा जी कल मैं छाबड़ा लेके चंडीगढ़ दुकान गई सी। अच्छा। ओथे मैनू मेरे कॉलेज दे मुंडे मिल गए। छाबड़ा दे नाल देख के मैनू सारे मुंडे मेरे नाल नाराज हो गए। नाराज हो गए या दुखी हो गए? दुखी समझो। ए दस ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੁਖੀ ਕੌਣ ਹੋਇਆ? ਮਾਮਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਬੇਟਾ ਮੈਂ ਸੀਰੀਅਸ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਨਾਰਾਜ਼ ਕੌਣ ਹੋਇਆ, ਦੁਖੀ ਕੌਣ ਹੋਇਆ ਦੱਸ ਨਾ ਬੇਟਾ। ਅਮਰਜੀਤ। ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ, ਹੁਣ ਅਮਰਜੀਤ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਵੀ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਿਆ। ਗੱਲ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਹੈ, ਚੋਰੀ ਚੋਰੀ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਮਾਮਾ ਜੀ ਦੇਖ ਬੇਟਾ, ਤੂੰ ਅਮਰਜੀਤ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਅਮਰਜੀਤ ਤੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਛੇਤੀ ਸ਼ੱਕ ਕਰ ਬੈਠਦੇ ਨੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਅਮਰਜੀਤ ਸ਼ੱਕ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋ ਕੇ ਕੋਈ ਖਤਰਨਾਕ ਕਦਮ ਉਠਾ ਲਵੇ, ਤੈਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਸਾਫ ਸਾਫ ਦੱਸ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਮਾਮਾ ਜੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤੂੰ ਸਿਰਫ ਤੂੰ ਅਮਰਜੀਤ, ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਬਾਹਰ ਗੇਟ ਤੇ ਮਿਲਣ ਆਇਆ ਹੈ। अमरजीत तू मेरे ना नाराज है? अमर तू मेरी मजबूरी नहीं समझ सकता, तू बोलता क्यों नहीं अम्मी? अमरजीत, अमर, अम्मी, मेरे दिल के टुकड़े तो तू पहले ही कर चुकी है, हूं मेरे ना दे भी टुकड़े कर रही। अमर मैं तेरा ना इन्ना छोटा कर देना चाहनी हूं कि एक को साज कई बारी ले सका। साइयां किते ते वधाइयां किते। अमर तू मैनू गलत समझ रहा, मिस्टर छाबड़ा डैडी के खास मेहमान ने, वो इंग्लैंड तो आए ने, उन्होंने कमान फड़ाने की ड्यूटी डैडी ने मेरी लाई है। मैं तो सिर्फ अपना फर्ज पूरा कर रही सी जेड़ा कि मैं तेरे को सीखी। अमर फिर तू ही दस ये मेरा की कसूर है? किट्टी ये सच पूछे तो मैं तेरे एक पल का विछोड़ा भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। अमर तू विछोड़े की गल कर रहा, मैं तो तेरे बिना एक पल नहीं जी सकती। अमर एक पल नहीं जी सकती। Thank you.
एक मिनट भेजदा तेनू अमर कोल तेरा लंगर कटवाना और हाले तक प्लेटा ही साफ नहीं हुई है वाह पापा जी प्रेम दा तुसी आपे बिगाड़ दिता हुण लंगर की कटवाओगे कटवावांगा क्यों भाई प्रेम अमर नहीं आया यार जे आया हुंदा ते दुकान ना खुली हुंदी ਬਈ ਉਹ ਦੁਕਾਨ ਤਾਂ ਅੱਜ ਕੱਲ ਘੱਟ ਵੱਧੇ ਖੁੱਲਦਾ ਓਏ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰੇਮ ਦਾ ਚੱਕਰ ਪੈ ਜਾਏ ਨਾ ਤਾਂ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਤੇ ਤੂੰ ਸਾਰੀ ਛੁੱਟੀਆਂ ਪਿੰਡ 'ਚ ਗੁਜ਼ਾਰੇਂਗਾ ਹਾਂ ਕਿਉਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਹਰ ਛੁੱਟੀਆਂ ਬਾਪੂ ਜੀ ਤੇ ਬੀਜੀ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਣਾ ਤੇਰੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰਾ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਕਦੇ ਸੋਚਿਆ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਕਿਤੇ ਮੇਰਾ ਜਾਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਤੇ ਬਾਪੂ ਜੀ ਤੇ ਬੀਜੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰੇ ਲੱਗਦੇ ਆ ਕਿਤੇ कदे किसी ना मुकाबला नहीं करीदा वो मेरे रब ने ते तू तू मेरी पूजा है लगता मामा जी ने जिंदगी बहुत गहरी चोट खा दी हां बेटा बहुत सोहनी चोट जिदा दर्द पाल के बड़ा स्वाद आंदा मामा जी अगर बुरा ना मनाओ तो दसो की होया सी गला करने दिल हौला हो जाता मैं अपना दिल हौला नहीं करना चाहता पुत्र यही तो मेरी जिंदगी भर की पूंजी है दसो ना मामा जी नहीं बेटा चंगा नहीं लगता मामा जी तुसी मैनूं पराया समझदे हो नहीं अमरजीत ऐ गल नहीं मैं तकरीबन तेरी उम्र का होवांगा जदों मैनूं एक ब्याह तेरे नूं मिली सानूं दोवां नूं लग्या कि जिवें सदियों तो बिछड़े हुए फिर तो मिल गए असी मिलते रहे यूं लगता सी हुण कदे नहीं बिछड़ांगे पर अचानक उहदे घर च कनेडा तो एक मेहमान आया जिन्हें अपनी झूठी शान और दौलत की चमक नाल रेनू दे पोले पाले मापिया की अकल और दिमाग ते पर्दा पाता उन्होंने जबरदस्ती रेनू की शादी उहदे नाल कर दित्ती असी फिर तो बिछड़ गए मैं विछोड़ा ही बर्दाश्त कर लैंदा जे मैनूं पता लगदा कि रेनू अपने घर सुखी पर ऐसा ना हो सके कैनेडा जाके उन्हें एक महीने बाद पता लग्या कि उहदा हसबेंड शादीशुदा दो बच्चों का प्यो है रेनू यह शौक बर्दाश्त ना कर सकी अपना सब कुछ छड़ के घरों चली गई पता नहीं कितने मामा जी तुसी उन्हें लभ के अपने कोल क्यों नहीं लिया शायद लोगों के डर तो अमरजीत मैं उन्हें बहुत लभ्या बहुत लभ्या बहुत लभ्या पर मैं मिली नहीं मैं अज भी उसका इंतजार है अपनी जिंदगी के आखिरी सांस तक उसका इंतजार रहेगा कमलिया प्यार करने वाले तो रब तो नहीं डरते तू लोगों की गल करना मामा जी मैं किट्टी का बड़ा शुक्रगुजार हाँ इसने अज तुहाडे नाल मेरी बड़ी गूढ़ी मुलाकात करवाई है हुण मैं जिंदगी च कदे डगमगावांगा नहीं अमरजीत भाई सानू अपने व्याहां बारे नहीं सानू दोहां नू हुण मुन्नी दे व्याह बारे सोचना चाहिए ओए सोचना की मैं तो सोच लिया भई ये प्यारी भैन का ब्याह मैं करना है बस हुण गरारी का कम चलूगा
फिर करारी दी कमाई ते सारी अपनी भैन दे ब्याह ते लाई। मेरी भैन दा ब्याह मैं बड़ी धूम धाम नाल करना, मिस्त्री पूरन चंद ग्रह वाली दी भैन दा ब्याह होऊगा। ओदे बाद शायद देखो किते अंग्रेजां नूं करारी पसंद आ गई ते उहने आपदी अंग्रेजी दा ब्याह अंग्रेज भैण सच आपदी धी दा ब्याह मेरे नाल कर देना। फिर इत्थे मेरे पेके ते अंग्रेज मेरे सहुरे, अंग्रेजी दा इक लैण मेरे सहुरे, इत्थे मैं खाया करूंगा रोटी, उत्थे मैं खाया करूंगा डबल रोटी। ते ब्याह दे बाद ये नहीं पता लगना भैन नूं भई मैं कित्थे जावां, भई वीर इत्थे है कि उत्थे है। नाले गल सुणे कोई टिपड़िया जिहा, मैं तेरी देसी नौकरी छुड़वा देनी है जा दी, फिर तेनूं अंग्रेजी दा ठेका खोल देना। तू अंग्रेजी शराब बेचिया करी, मैनूं फट तेरे पुत फड़ा दी जदों मैं किया। तू पानी पिया पीना, चाह नहीं पीनी? आज यार पैसा नहीं है कोई जेब च, चंदा इकट्ठा करिए। करो ओ चंदे तो मैनू याद आ गया अमरजीत, असा ने पिंड सरपंच मार गया ते सारे पिंड वाले ने सोचा इन्हां ने भूत बना के लवाइए ताकि लोगों को पता लगे सरपंच साहब मर गए, समझे? भूत बन गया ते मिनिस्टर साहब की आख्या आओ असा ने पिंड विच एक भूत बनाया है उसका उद्घाटन करो। अच्छा। मिनिस्टर साहब आए उन्हें कैंटीन नाल फीता कट दिता, ओ उतो पड़दा थले टै पिया, अंदर भूत पता किस तरह निकलिया? किस तरह? ए तको मिनिस्टर साहब कहन लगे के गल है भाई, ए क्यों जा भूत बनाया तुसी? लोग कहन लगे जी असि गरीब आदमी आ, जितना पैसा इकट्ठा होया सी उतना बना दिता है, और पैसा इकट्ठा करके इन्हां ने थले घोड़ा दिया। केड़े बहाने मैं तेरे को उठ के आ जा। छाबड़ा साहब मैं सुना सी वापस जाने का प्रोग्राम बना लिया। प्रोग्राम ही नहीं बना लिया, इन्होंने तो वापस जाने का फैसला भी कर लिया। मिस्टर छाबड़ा कौन होंगे फैसला करने वाले? इंडिया च मैं इन्हों की सैक्रेटरी हाँ, इन्हों का कोई भी प्रोग्राम बनाना मेरा काम है। क्यों मिस्टर छाबड़ा, एम आई राइट? यू आर एब्सोल्युटली राइट। तो फिर तैयार हो जाओ, अगले तीन चार दिन लिए मैं थानू असली हिंदुस्तान दिखावांगी। क्यों डैडी, ठीक है ना? बिल्कुल ठीक। थैंक यू। तुसी लोग बहुत एडवांस हो गए हो, जवान कुड़ी पराए मुंडे नाल करो बाहर रवे, तुसी ये की सोच के की समझ कदम उठाया है? भाई साहब मैं ते सोच के भेजा सी कि दोवें एक दूजे नु चंगी तरह वेख लैन समझ लैन। पर तुसी छाबड़ा साहब दे बारे च की सोचया है की समझया है, कुछ पुछगिछ कीती है? पुछगिछ करन दी की लोड़ है? दे विच मुंडा बड़ा ही सोहना है, करोड़ां दा बिजनेस है उहदा लंडन विच। बस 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 सिर्फ इन्ना पता कीता कि मुंडा करोड़पति है, उहदा करोड़ां दा बिजनेस है लंडन विच। ताई जी तो आदे कोई परोने आए हैं। कौन है पुत? एक मेम ते एक मेमना। ओ देखो। नमस्ते जी। नमस्ते जी। आओ पुत, तुसी अमरजीत नु मिलन आए हो ना? हां जी, मैं अमरजीत नाल पढ़ती हूं। अमरजीत किथे है? ओ ते खेता वाल गया। वे काका जरा दौड़ के अमरजीत नु बुला ले, नाले सोने ओदे बापू नु भी बुला ले, कई घर परोने आए ने। बैठो पुत, बैठो। बैठ जा पुत, बैठ बैठ। लगता अमरजीत की मम्मी है। लो पुत तुसी खाओ। खा पुत, मैं चाह बना के लिया नहीं है लिए। लो यू टेक, खाओ ना। नमस्ते जी। नमस्ते जी। नमस्ते पुत, बैठो बैठो, बैठ पुत बैठ। थैंक यू। खाओ ना, खाओ पुत, खाओ खाओ खाओ। अल्लाह पुत जा पी। अल्लाह। ले पुत खाओ पुत, ये सारा तुहाडे लई है। बेफिक्र रहो, सारा खा लांगे, अज ते इत्थे दो चार दिन रह के जाना। जम जम रह पुत, जम जम रह, ये तुहाडा अपने ही घर है। मैं ते बड़ी भागां वाली हां, मेरे अमरजीत करके तुसी आए। तुसी चाह पियो बापू जी। नहीं पुत तू पी, एदे नाल मेरा की बनना, मेरे लिए तो गड़वी लै के ओ गड़वी। आ हिम, को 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 को,
लौट गई सारिया। हाय स्विमिंग पूल ब्यूटीफुल। पत्थर मैं भी मारांगी। खड़ी जा। ओह बेबी मज हाउ स्वीट। हमारे इन्निया सारिया मज्जा। माय गॉड पला कड़िया ची एक कुड़ी रच मिच गई है। बड़िया ही मिठिया मिठिया गल्ला करती है। ओए पागवाने ए शहरी गल्ला दी कमाई ते खांदे ने पर तू इन्नी छेती उन्हां बारे को रह ना कैम कर लई। कड़ी च तोला ते कड़ी च माशा। पहले आप ही ओदियां तारीफां करदे नहीं सी थकदे। हुण मैं करदी हां ते मैनू नसीता देण लग पए ने। अच्छा जी हुण फिर मैं चलदा। इन्नी छेती हां काका जी तुसी ते किया सी मैं चार पांच दिन रहांगा। मैनू लगता है कि साढ़े पुराने चाल च कोई कसर रह गई। नहीं ऐसी गल नहीं है। वैसे हुण मेरा शहर जाना बहुत जरूरी है। मिला तो एक फोन आने वाला। तुसी पहला क्यों नहीं दस्या? मैं प्रोग्राम उसी मुताबिक बना लेंदी। अच्छा पुत मैं दुकान पे चलना। प्रोग्राम बदलिया भी तो जा सकता है। पर मेरा प्रोग्राम नहीं बदल सकता। ठीक है तू अपने प्रोग्राम मुताबिक चल मैं अपने प्रोग्राम मुताबिक चलांगा। पर तुसी अजे देखे की है? बस मैं बहुत कुछ देख चुका है। कमाल है मेरा तो अजे इत्थे रहने बहुत जी करता। एना खुलिया हवावां च पहली बार आई है। तेरिया एना खुलिया हवावां च मेरा दम घुटता है। इस करके मैं जा रहा हूं। छाबड़ा साहब छाबड़ा साहब छाबड़ा साहब किट्टी तू ये ठीक नहीं किया। तेनू दे नाल चले जाना चाहिए। क्यों ओ कौन हुंदा मैनू हुक्म देण वाला? मैं डैडी तो पुछ के आई हां। यही गल सी तां उहनूं नाल लिआउण दी लोड़ की सी? लोड़ सी फिर मैं तेनू नहीं सी मिल सकदी। मैं समझिया नहीं। समझेगा भी नहीं। क्यों? ए दिल दा मामला है। मैनू ते मामला गड़बड़ जांदा। की गड़बड़ है पुत? कुछ नहीं बीजी। चंगा सुन ए झग्गा अपने बापू नूं दे आई ते फतूई लै आई। मैं कपड़े धोण लगी हां। चंगा बीजी मैं जावांगी। तेनू इन्ने सारे बंदियां च जांदियां शर्म ना आऊगी? डर ना लगूगा? क्यों बंदे मैनू खांदे आ? मेरे बापू जी दी दुकान है। चंगा ते तू उहनां कोलों फतूई भी ले आई ते ए चाह भी साईं बाबा जी नूं दे आई। लै फड़ पुत। पप्पू जी आ पुत्तर आ आ लो बाबा जी दी चाह। चाह बाबा जी चाह लै लो। ਪਾਡੀ ਸ਼ਰਟ ਚਗਾ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਉਹ ਕਿੱਲੀ ਤੇ ਟੰਗ ਦੇ ਕਮਲੀ ਹੈ ਕਮਲੀ। ਉਹ ਉਹ ਤੇਰੇ ਕੱਪੜੇ ਗੰਦੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਪਾਪੂ ਜੀ। ਓਏ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਬਾਬਾ ਕੋਲੇ ਉੱਡ ਜਾਣਗੇ। ਉਹ ਕੋਲੇ ਉੱਡ ਜਾਣਗੇ ਹੌਲੀ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਕੰਮ ਤਾਂ ਜਲਦੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਨਾ। ਸਹਿਜ ਪਕੇ ਸੋ ਮੀਠਾ ਹੋਏ। सहज पके सो मीठा होए। ए मुन्नी कौन हुआ? ए मुन्नी ए चंडीगढ़ आई है। चंडीगढ़ अपने अमर नाल कॉलेज विच पढ़दी है। कॉलेज विच अपना पिंड वेखण आई है। पिंड छाबरा साहब तुसी किट्टी नूं बगाने घर च छड़ के आ गए। तुसी उहनूं नाल लैके आना सी। आंटी जी मैं उहनूं अपने नाल लैण दी पूरी कोशिश कीती पर उहदियां गल्लां तों ते उहदियां हरकतां तों मैनूं इह महसूस होया कि ओह लड़की उस घर च हमेशा लई रहण दा फैसला कर चुकी है। की करदे बीजी? साग कोट रही आं पुत। अच्छा साग कोट दे मैं भी कोटांगी।
सच्ची? हाँ ले फर। ऐनी पुत्र हाँ ऐदा। अच्छा ले उन सादी कोटन लग पई हैं। ले भाई ए उन कार्य पोखिया नहीं रह सकता। रोज खाई दी खिड़िया साग पहले खावे। बापू जी ठीक है ठीक है, पहला तुसी छेती ना रोटी खा लो, मैं लंबड़ा दे घर भी जाना है, उन्हां दे मुंडे दा व्याह है। ओ जंज ते सवेर दी चली गई, तीन दो बाद तंबा फूकन जाना है। जंज भावे चली गई है, मेल ते इत्थे ही है, रौनक ता अज ही लगनी है, दादका ते नानका मेल सारा इकट्ठा होया। आहो तेरे बिना दी व्याह ही नहीं, जा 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 एनु नाल ले जाई सब आप ही खा। जदों लगी आह वीरा तैनू माइया वे, जदों लगी आह वीरा तैनू माइया वे, तेरी मानू मिलन वधाइया वे, लटके दे वाल सोने दे सोया वीरा मैं तैनू पौड़ी जदों चढ़िया वीरा घोड़ी वे, जदों चढ़िया वीरा घोड़ी वे, तेरे नाल परावां दी जोड़ी वे, लटके दे वाल सुने दे सोया वीरा मैं तैनू घोड़ी मेरे चन नाल सोने आ वीरा वे, मेरे चन नाल सोने आ वीरा वे, तेरे सिर ते सजे सोना वीरा वे, लटके दे वाल सोने दे सोनिया वीरा मैं तैनू थोड़ी जदों चढ़िया वीरा हारे वे, जदों चढ़िया वीरा हारे वे, तेरा बापू रुपये मारे वे, लटके दे वाल सोने दे सोनिया वीरा मैं तैनू ओड़ी चढ़े सोने वीरा मैं
क्यों पुत्र कितना नाच के आई है? हाँ बापू जी अमर तेरे मामा क्या डांस कर दे रहे दीजी ऐ तो दसो तुसी डांस सीखा कितों नीति है सीखना कितों है आप ही आ जांदा आप ही आ जांदा फिर मैनू क्यों नहीं आंदा जद तू ऐ कपड़े ला के मेरे वर्गे कपड़े पा लेंगी ना वेखी आप ही आ जाना ओए मैं गला नाल साड़ी जानी है बुड़ी नी सोनी जी सलवार ते कमीज बनवा देना तू जरा घर का ख्याल रखी मैं खेतों में अमरजीत नूं पता दिया वा पता रोटी दोपहर दी रोटी अच्छा मैं दे क्या वा तू ओनू किथे लभदी फिरेंगी अपने दिल विच ठीक है कुछ नहीं आ तुहाडा हां मेरा अच्छा अच्छा तुसी ग्रेजुएशन कीती हुई है तुहाडा ग्रेजुएशन गाउन है नहीं गाउन कौन होती है ए ता घगरा आ बाहर आन जान लग्या सलवार उत्तों दी पाईदा घगरा अच्छा मैं भी पावांगी बीजी दी जिप कित्थे आ जीप हां जिद मैं इहनू बंद करी दा ओहो ए वेख पुत नाड़ा ए एदा ए आ वेख ए ओ आई सी रस्सी नहीं पुत नाड़ा ओ नारा हाँ नाड़ा नाड़ा हाँ हाँ अमर अमर बल्ले नहीं पंजाब दिए शेर बचिए अगर घगरा संभालिए या पत्ता चकिए किट्टी तू हाँ ते मैं तेरे लिए पत्ता लेके आई है तू मेरे वाला दागी देख गया मैनू तेरे विचो कदी ससी कदी साहबा ते कदे ਹੀਰ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਤੂੰ ਹੀ ਤੂੰ ਦਿਸਦਾ ਅਮਰ ਭਾਈ ਅਮਰਜੀਤ ਨੇ ਕੁੜੀ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਫਸਾਈ ਹੈ ਓ ਕੁੜੀ ਨਹੀਂ ਟੋਟਾ ਹੈ ਟੋਟਾ ਓਏ ਕੁਝ ਵੀ ਕਹੋ ਕੁੜੀ ਹੈ ਬੜੀ ਦਲੇਰ ਬੜੇ ਰੁਬਾਬ ਨਾਲ ਅਮਰਜੀਤ ਦੇ ਘਰ ਰਹਿੰਦੀ ਆ ਭਾਈ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਓ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਕੁੜੀ ਨਾਲੋਂ ਕੁੜੀ ਦੇ ਮਾਪਿਓ ਬਹੁਤ ਦਲੇਰ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਓ ਜਿਹੜੇ ਆਪ ਉਹਨੂੰ ਅਮਰਜੀਤ ਦੇ ਘਰ ਛੱਡ ਗਏ ਨੇ ਓਏ ਯਾਰ ਉਹਦਾ ਘਰ ਤਾਂ ਫਸ ਗਿਆ ਪਰ ਸਾੜੀਆਂ ਤਾਂ ਮਹਿਫਲਾਂ ਸੁਣੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਜਦੋਂ ਅਮਰਜੀਤ ਪਿੰਡ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਕੰਮ ਕਾਜ ਤੋਂ ਵਿਹਲਾ ਹੋ ਕੇ ਕਦੀ ਕਦੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤਾਸ਼ ਦੀ ਬਾਜੀ ਲਾ ਲੈਂਦਾ ਸੀ ਤੇ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਬਾਰਾ ਗੀਟੀ ਵੀ ਐਤਕੀ ਤੇ ਪਰ ਐਤਕੀ ਤੇ ਉਹ ਪਾੜਾ ਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਹੁਣ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ਹਿਰੀ ਕਿਤਾਬ ਤੋਂ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ ਕਹਿ ਜੀ ਲੱਗਦੀ ਆ ਕਿਉਂ दसना प्यार किटी
बीजी आ जाएंगे छड़ना बीजी आ जाएंगे छड़ना आ किटी बीजी बुला रहे हैं जल्दी जा किटी प्लीज किटी समझी बेवकूफ है जी एना चंगा मुंडा एक बार हथों निकल गया ना तो सारी उम्र बैठ के रहेगी तू उन बोल खुल दी भेजा तुसी उनु आपे ते डाट हुन मेनू रे मेनू ती आप समझ नहीं आंदा के बगान ने पिंड की सोच के रह रही है उत्ते कर की रही ए सब कुछ ता कुड़ी नु भेजो तो पहला तानू सोचना चाहिदा सी वाकई सोचना ते पहले चाहिदा सी पहले नहीं सोचया पर हुन सोचना पएगा किट्टी तू सचमुच ने कपड़े विच बहुत ही सोहनी लगदी है अच्छा हुन ता हमेशा एहो जे कपड़े पाने ने बापू जी ते बेजी ने जो पसंद ने तू इन्ने दिन इत्थे रह के चली है तेरे मम्मी डैडी तेनू खफा ता नहीं होणगे हुंदे रहण मैं केड़ा हुन उहनां कोले ज्यादा चिर रहना हुन ता बाकी सारी जिंदगी इत्थे बापू जी बेजी कोले गुजारनी है ना तू इत्थों तक सोच ले क्यों तू नहीं सोचा मैं सोच रहा तेरे डैडी शहर दे बहुत वड्डे अमीर आदमी ते असी असी पिंड दे एक मामूली जे गरीब लोहार ए मेल किद्दा होएगा किट्टी अमर ए तू कह रहा भाई मैं सब कुछ तेरे मम्मी डैडी दे नजरिए नाल सोच रहा जिंदगी तू ते मैं बितानी है मम्मी डैडी ने नहीं नाले मम्मी डैडी ने मेनू दित्ता ही की है जो प्यार मेनू इत्थे आके बापूजी ते बेजी तो मिलया ओ तो मेरे रोम रोम च वस गया असल च मां-बाप की हुंदे ने ए तो मेनू इत्थे आके पता लग गया अच्छा बाबा अच्छा पर रब ना करे तेरे मम्मी डैडी ना मन्ने ते अमर तेनु तो पता ही है मैं उन्हां दी कल्ली कल्ली धी हां किशन लाल जी किट्टी तुहाडी धी है सौ रब दी बड़ी चंगी कुड़ी है उन्हें दो दिनां में साडा सारयां दा दिल ही मोह लिया अमर दी मां वेख वेख किट्टी दे पिता जी आए ने इहनां वास्ते दुध गर्म कर किशन लाल जी इन्ने दिन बाद आयो आराम नाल बैठो तुसी मेरे घर चरण पा के सौ रब दी मेरे ते बड़ा उपकार कीता है इस घर नू अपना ही घर समझो तेरा घर मेरा किवें हो सकदा है जिवें तुहाडा घर मेरा हो सकदा है अच्छा बड़े दूर दी सोची है लोहारा इसे लई मेरी कुड़ी नू अपने घर ही जबरदस्ती रखिया तू जबरदस्ती ताकि उनू वरगला के उदी राही मेरी सारी जायदाद हड़प कर सके ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਮੈਂ ਜੋ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਠੀਕ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਤੇ ਸਿਰਫ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝਿਆ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਕਿ ਤੂੰ ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਿਆ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਨਹੀਂ ਜ਼ਲੀਲ ਇਨਸਾਨ ਹੈ ਗੈਰਾ ਲੋਹਾਰ ਦਾ ਲੋਹਾਰ ਕਿਸ਼ਨ ਲਾਲ ਜੀ ਮੈਂ ਗਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਗਾਲ ਨਾਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਘਰ ਆਏ ਹੋ ਲੇਕਿਨ ਇੰਨਾ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਨੀਅਤ ਤੇ ਸ਼ੱਕ ਕਰਕੇ ਆਪਣੀ ਦੋਸਤੀ ਤੇ ਸੱਟ ਮਾਰੀ ਹੈ ਦੋਸਤੀ ਤੇਰੀ ਮੇਰੀ ਦੋਸਤੀ ਕਦੀ ਓਏ ਦੋਸਤੀ ਬਰਾਬਰ ਵਾਲੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਦੀ ਦੀ ਅਸੀਂ ਬਰਾਬਰ ਦੇ ਸੀ ਜੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਰੁਤਬੇ ਤੇ ਮੇਰੀ ਅਸੀਅਤ ਵਿੱਚ ਵਿਥ ਪੈ ਗਈ ਏ ਤੇ ਆਪਣੀ ਧੀ ਮੇਰੇ ਘਰ ਭੇਜਣ ਦੀ ਲੋੜ ਕੀ ਸੀ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਤੇਰੇ ਘਰ ਰਹਿਣ ਲਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਭੇਜਿਆ ਇਹ ਤੇਰੀ ਔਰ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਕਾਮਯਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦਿਆਂਗਾ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਗਈ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਲੈਣ ਆਇਆ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਹੋਣੀ ਹੈ ਅਮਰਜੀਤ ਉਹਨੂੰ ਬਸ ਤੇ ਛੱਡਣ ਗਿਆ ਹੈ ਅਮਰਜੀਤ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇਈਂ ਤੇ ਤੂੰ ਵੀ ਕੰਨ ਖੋਲ ਕੇ ਸੁਣ ਲੈ ਕਿ ਕਿੱਟੀ ਦੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦਾ ਖਰਚਾ तेरी और तेरे पुत्र की जिंदगी भर की कमाई नालों ज्यादा है जे अजे भी तेरे दिल च कोई गलतफहमी है तो उन्हें कट दे वरना जिंदगी पर तड़पता रहेगा मेरे गुस्से की आग सड़ता रहेगा ਬਾਪੂ ਕਿੱਟੀ ਚਲੀ ਗਈ ਉਹ ਜਾਂਦੀ ਜਾਂਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਬੀਜ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਯਾਦ ਕਰਦੀ ਸੀ ਲਿਆ ਬਾਪੂ ਮੈਂ ਕਰਾਂ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਬਾਪੂ
तेनू पिंड रहने वास्ते नहीं किसे होर मकसद से भेजा सी, पर तू मकसद समझ ना सकी। मैं की नहीं समझ सकी डैडी। तू छाबड़ा साहब नाल गई सी, छाबड़ा साहब नाल ही होना चाहिए सी। डैडी मेरा उत्थे दिल लग गया सी। इहो ते तेरी ना समझी है, दिल लगाउण तो पहले आ ते सोचदी कि तेरे प्यो दी समाज च की पोजीशन है, की हैसियत है। डैडी मैथों कोई गलती हुई? बहुत बड़ी गलती हुई है, और इस तो पहले कि तू गलती दोहराए मैं तेनू दस देना चाहना कि मैं तेरी शादी का फैसला छाबड़ा साहब ना कर लिया। डैडी डैडी ये फैसला तुसी ठीक नहीं किया। शट अप। ओए जवान पुत, मां प्यो दी पत्ते राखे हुंदे ने, ते मेरे जवान पुत्र ने एक कुड़ी पीछे अपने प्यो दी लत्तां दी पत एक कमीने करोड़पति को लवाई है, जो भी मेरे घर विच, मेरे घर विच। बापू जी इंज ना आखो। ओ क्यों ना आखा, क्यों ना आखा, हैं क्यों ना आखा? वो तू ते कहना सा पढ़ लिख के खानदान दा नाम रोशन करांगा, वो तू सवा रोशन करेगा, तू ते मेरा नाम भट्ठी विच झोक दित्ता भट्ठी विच। ओए जे तू मजनू ही बनना सी ते मेरे घर क्यों जमया सा, जे किरत छड के इश्की करना सही ते मां दे दूध नु ला क्यों लाईया, क्यों लाईया? पुत्र रिश्ता बराबर दे नाल ही चंगा लगदा। बीजी तुसी ते गलत ना समझो। ओ क्यों गलत ना समझी, ओए क्यों गलत ना समझिए, वो मेरे एने सालां दी नेक नीति इज्जत जड़ी इस इलाके च मैं कमाई सी तेरी एक करतूत ने मिट्टी च मिला दी है, मिट्टी च। और तेरे ऐस इश्क ने मेरी अमरा नाल लगी हुई तौण उस कमीने दे पैरां विच पा दी है। मैं थोड़ी सौ खा के कहना बापू, जिस कुड़ी दी खातर तुहाडे दिल नूं सट वजी है, इस घर दी इज्जत इमानदारी और नेक नीति ते शक कीता गया, मैं उस कुड़ी दी शक्ल तक नहीं वेखांगा बापू, शक्ल तक। किटी बेटा, तेरे डैडी ने जरा फैसला किया है बिल्कुल ठीक किया है, और तेन अमल लेना चाहिए। मामा जी यह गल तुसी कह रहे हो? हाँ हाँ मैं कह रहा, और गलत नहीं कह रहा। मामा जी तुसी भी डावाडोल हो गए, मैनू एक थोड़े ते तो भरोसा सी, तुसी भी डैडी की जिद अगे चुक गए हो, पर मैं नहीं चुकांगी, मैं नहीं चुकांगी, मैं अमरजीत नूं प्यार कर दिया, मैं अमरजीत नूं नहीं छड़ सकती, नहीं छड़ सकती। मेरी जी, मेरी बच्ची। रब तेरी मदद करेगा बेटा, रब तेरी मदद करेगा। पड़काए अपनी लाडली नूं? नहीं समझा आया। यो समझा के आए हो कि मेरी इज्जत किवें उछालनी है, घर किवें बर्बाद करना है? नहीं, इस घर नूं किवें आबाद रखना है। भाई साहब, जेड़ा बंदा अपना घर आबाद नहीं कर सके, किसी का घर की वसाएगा? ठीक उस तरह वसाएगा जिस तरह तो 25 साल पहले अपने प्यो की मर्जी के खिलाफ मैं अपनी भैन का हथ थोड़े हथ पढ़ाया सी, और इस घर नूं वसाया सी। मेरे तो कोई एहसान नहीं किया सी, मेरे को काबिलियत दिखी होनी, मेरे को गुण दिखे होना, तुसी जरूर वेखे सी, बहुत गुण वेखे सी, ईमानदारी, मेहनत, तरक्की करने की लगन, और वो सब गुण मैं आज अमरजीत नजर आ। अमरजीत उस दो कौड़ी दे पंचर लगाने वाले का मुकाबला तुसी मेरे ना कर रहे हो, उद्दे चोर मेरे तुहानू कोई फर्क नजर नहीं आउंदा। आउंदा है, फर्क नजर आउंदा है। अमरजीत जो अज है 30 साल पहला थोड़ी हालत उस तो बड़ी सी, अगर थोनू याद होवे तुसी रेड़ी ते माल टोंदे सी, और रात नूं साडे घर दे बाहर बिजली दे खंभे थले पढ़दे हुंदे सी। थोड़ी ये लगन वेख के मैं अपने दोस्त करतार सिंह दे कारखाने च थोनू लेह ते नौकर रखवाया सी, उस तों बाद थोड़े लई कामयाबी दे बूहे खुल गए। उसे तरह मैनूं पूरा यकीन है कि अमरजीत भी आन वाले कल दा बहुत वड्डा आदमी है। सियाल साहब, सच हमेशा कौड़ा हुंदा है, भावे कुछ भी हो जाए मैं अपनी धी दा व्याह अपने तो ऊंचे घर च करांगा, अपने तो छोटे घर च कदे नहीं। अरोड़ा साहब, ए मैं और हंकार छड़ दियो, तुसी अपने कारखाने च मशीना दे पुर्जे बना सकते हो, किसे दा मुकद्दर नहीं बना सकते। आई मर गया, आई मर गया, आई आई बाजी तुसी ये पुड़ी खा लो। ओए पुड़िया तो मैनू खा गया, तू पुड़िया मैनू की खवाएगा?
मेरी मनो तो इन्हें किसे वड्डे डॉक्टरों दिखाइए। और सारे डॉक्टर मैनू देख चुके हैं, कमाल की गल है यार। मेरा ख्याल है भैन एक बलांडी का पैक दियो, ओदे नाले ठीक हो जाऊ। मेरी राय भाई साहब इन्हों ग्लूकोज पियाइए। ओए आ बाबा जी सियाने लगते हैं, इन्हों की गल च बजन लगता है, ये सुनो की कहें। की क्या भाइया जी? मैं कहना भैनू एक ब्रांडी का पिग पियाओ, फिर ठीक हो जाए। जाओ फिर तुम लै आओ। Excuse me, Mr. Chabra. Yes, मैनू मिकी कहिंदे ने। So, मैं अमरजीत दा दोस्त हां। Oh, I see. की चाहना? मैं चाहना कि जिस टिकट से तू हिंदुस्तान आया उसे ते वापस चला जा। की मतलब? मतलब ये कि किटी नाल शादी दा ख्याल अपने दिमाग चों बिल्कुल कट दे। मैं हुक्म सुनन दा आदी नहीं। मैं हुक्म नहीं दे रहा मिस्टर छाबड़ा, असलियत बयान कर रहा। किटी अमरजीत नू प्यार कर दी, ते उसते कर कई रातां बिता चुकी है। मैं हरगिज बर्दाश्त नहीं कर सकता कि किटी दी शादी अमरजीत दे इलावा किसे होर नाल होवे। मिकी तैनू इहदे कोल अमरजीत की दोस्ती जताने की लोड़ सी? इसलिए कि मिस्टर छाबड़ा के दिल अंदर अमरजीत के खिलाफ अग दुख रही है। मैं तो उस दुखती ते तेल पाया, हुण अग भड़केगी। तो मिस्टर छाबड़ा किटी नाल शादी करने लई उस दे मां बाप नूं जल्द तो जल्द तैयार करेगा। अरोड़ा साहब, मैनू अमरजीत के दोस्तों ने धमकी दी है कि वह किटी का विआह मेरे नाल नहीं होण देंगे। छाबड़ा साहब, तुसीं भी कल दे छोकरे दी गल्लां च आ गए हो। जवान खून दूध दे उबाले वांग होंदा है, अज गर्म होया कल ठंडा हो जाएगा, तुसी फिकर ना करो। फिकर किदा ना करा, किटी भी अमरजीत नाल मिली हुई है। कॉलेज जान दा तां सिर्फ एक बहाना है, ओ अमरजीत नूं मिलन जांदी है। ओ वेखो किटी कॉलेज जा रही है। किटी! यस डैडी। आज तो तेरा कॉलेज जाना बंद। क्यों? मेरी पढ़ाई दा की होएगा? मैनू तेरी पढ़ाई दी कोई लोड़ नहीं। गो बैक टू यूर रूम। सर मेरा पेन। आई एम सॉरी, थैंक यू। कम फास्ट, ओके, वी मीट अगेन। कम अर्ली इन द मॉर्निंग। बाय बाय। हेलो अमर, की काल है, किछ नहीं आया आज? लगता है मीना आज कल इना दी लड़ाई होने लग पई है। कुलदीप, अमरजीत नु वेख्या किथे है? अमरजीत नु तने वेख्या नाले यार, जदों दा पिंडो आया बड़ा उदास दास ते बुझा जिहा रहिंदा। अमरजीत, देख मैं तेरे लिए पत्ता लेके आई हूं, तू मेरे वल अदा की देख रहा? मैनू तेरे विचो कदी सस्सी, कदी साहिबां ते कदे हीर नजर आउंदी। मैनू तां सिर तू ही तो दिसदा अमर। जिंदगी तू ते मैं बितानी अमर, मम्मी डैडी ने नहीं। नाले मम्मी डैडी ने मैनू दित्ता ही की है? जो प्यार मैनू इत्थे आके बापू जी ते बेजी तो मिलिया, वो तो मेरे रोम रोम च बस गया। जे सच पूछे तो मैं तेरे एक पल का विछोड़ा भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। अमर, तू विछोड़े की गल कर रहा? मैं तो तेरे बिना एक पल नहीं जी सकती अमर, एक पल नहीं जी सकती। अमर जी, अमर जी, एक ही कर रहे हैं, ट्यूब की जगह उंगली घसा रहे हैं, ते सॉल्यूशन की जगह अजकल लहू लाना शुरू कर दिता।
वे मेरा यार वे रब्बा सानू माफ करी यारा सानू माफ करी रब्बा सानू नाल मिलता पहला पहला प्यार कोई कदे नहीं भुलता प्यार वाला दुख है नसीबा नाल मिलता पहला पहला प्यार कोई कदे नहीं भुलता किवें प्यार वाले फुल्ला दिन चार होए किवें प्यार वाले फुल्ला दिन चार होए रब्बा सानू पीड़ा चोली पालिया प्यार दिया लीका सब थली तो मिटालिया किजरी गल ला के पीड़ा चोली पालिया आपे मन ले मैं अपनी हार होए आपे मन ले मैं अपनी हार होए रब्बा सानू माफ करी वलों पैर पैगे मोड़ने किते जेड़े कौले आपे पैगे अज तोड़ने यार दी गली दे वलों पैर पैगे मोड़ने किते जेड़े कौले आपे पैगे अज तोड़ने पैगे पुलले सब अपने करार हुए पैगे पुलले सब अपने करार हुए रब्बा सानू कदों तक खाना नहीं खाएंगे तेरी सेहत खराब हो जाएगी जीना ही कौन चाहता किती तू अपनी ये जिद छोड़ दे जिद मेरी नहीं है मम्मी जिद तो डैडी दी है
की कहंदी है किट्टी? ओ नहीं मनदी, मैनू तो लगता उन्हें भुख्या रह के मरन का फैसला कर लिया। ताए फिर बड़ा खतरनाक फैसला किया उन्हें। छाबरा साहब, इन्होंने आज तक मेरी कभी कोई गल नहीं मनी, ते ना ही हुन मननी है। आंटी जी, तुसी की चाहते हो? मैं ये चाहनी हाँ कि इस तो पहला कर दी गल तमाशा बन के गलिया ते बाजारा विच पहुंचे, एक किट्टी नू कॉलेज जाने की इजाजत दे देन। ठीक है। की ठीक है? अरोड़ा साहब, किट्टी एक बार करो बाहर चली गई ना, फिर वापस नहीं आएगी। छाबड़ा साहब, तुसी मैनू नहीं जानते, किट्टी कॉलेज भी जाएगी ते घर वापस भी आएगी। दुकान शायद कदी ना खुले मुन्नी, ते ना ही किट्टी कदी अमरजीत नू मिलन आवे, इन्हां दोहां दे प्यार नू किसे दी नजर लग गई।
हेलो किटी ना कोई गल नहीं कर सकता हाँ जी यह मेरा जाती काम है जी हाँ आई फील पर्सनली ओब्लाइज हाँ जी उम्मीद है थैंक यू वेरी मच अपनी चाह की दुकान अगे एक मुंडा साइकिल पेंचर नहीं लांदा हां अमरजीत हां ओ एक करोड़पति दी धी नाल प्यार करदा अच्छा ਉਹਦੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੇ ਕੁੜੀ ਤੇ ਲਾਤੀ ਪਾਬੰਦੀ ਚੰਗਾ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਫਿਰਦਾ ਹੈ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕਰੀਏ ਉਹਦਾ ਦੁੱਖ ਵਿਚਾਰੀ ਤੋਂ ਦੇਖ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿਉਂ ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਇਸ ਲਈ ਕਿ ਭਰਾ ਜੀ ਇਹ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣਾ ਤੀਸਰਾ ਭਰਾ ਸਮਝਦੀ ਹੈ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਬਈ ਮੁੰਡੇ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਭੈਣ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹਾਂ ਉਹ ਮੁੰਡਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਗੱਲ ਵੀ ਕਰਦਾ ਸੀ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਭੈਣ ਹੈ ਨਹੀਂਗੀ ਉਹ ਪਰ ਭਾਈ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਸ਼ਰਾਬ ਛਰਾ ਰੱਖੀ ਹੈ ਅੱਜ ਮੈਂ ਸ਼ਰਾਬ ਦਾ ਪੈਗ ਲਾਉਂਦਾ ਆਪ ਦੇ ਆਪ ਨੂੰ ਭੁਲਾਉਂਦਾ ਰੱਬ ਨੂੰ ਧਿਆਉਂਦਾ ਦਿਮਾਗ ਨੂੰ ਲੜਾਉਂਦਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਾਉਣ ਦੀ ਸਕੀਮ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੁਣ ਸ਼ਰਾਬ ਮੈਂ ਪੀਂਦਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਕੁਝ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ ਪੁੱਠਿਆ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਤੂੰ ਕੀ ਕਰੀ ਤੂੰ ਲਿਆ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਟੱਬਰ ਦੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਵੀ ਕੀ ਕਰਦਾ ਫਿਰਦਾ ਹੈ ਸ਼ਰਾਬ ਭੈਣੇ ਤੂੰ ਸ਼ਰਾਬ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ ਤੂੰ ਆਪ ਹੀ ਸੌ ਖਵਾ ਕੇ ਆਪ ਹੀ ਸ਼ਰਾਬ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਨਾਲ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦੀ ਹੈ ਭੈਣੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਸੌ ਖਾਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਸ਼ਰਾਬ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਪੀਵਾਂਗਾ ਤੇ ਨਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਸਰ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦਾ ਚੱਲ ਭੈਣੇ ਚੱਲ ਚਲੋ ਤੂੰ ਕਿਹੜੇ ਬੈਠਾ ਰਹੇ ਪਹਿਲਾਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਸਾ ਚੱਲ ਭੈਣੇ ਚੱਲ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਕਰੂੰਗਾ ਤੇਰਾ ਟੁੱਟੇ ਦਿਲ ਛੜਵਾ ਲੋ ਵਿਛੜੇ ਮੀਤ ਮਲਵਾ ਲੋ ਟੁੱਟੇ ਦਿਲ ਛੜਵਾ ਲੋ ਵਿਛੜੇ ਮੀਤ ਮਲਵਾ ਲੋ ਟੁੱਟੇ ਦਿਲ ਛੜਵਾ ਲੋ ਓਹ ਹੋ ਇਹ ਤਾਂ ਤੇਜ਼ਾ ਕਰ ਹੈ ਚੱਲ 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 ਅਰੋੜਾ ਸਾਹਿਬ ਘਰੇ ਹੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਜੀ ਬੀਬੀ ਜੀ ਹੋਣਗੇ ਹਾਂ ਜੀ ਬੀਬੀ ਜੀ ਘਰੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿਓ ਮਿਸਤਰੀ ਪੂਰਨ ਚੰਦ ਗੁਰਾਇਵਾਲਾ ਆਇਆ ਚੰਗਾ ਜੀ नमस्ते जी नमस्ते बैठो सावित्री मिस्त्री दे लई मिठाई लाया मैनू पता लग्या सी घर दी गरारी खराब है मुन्नी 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 तू कित्थे सी मुन्नी तुसी पहली बारी घर आए हो मिठाई खाओ एदा तुसी एवें तकलीफ करदे हो मैं तां आम तौर ते घट ही खाना मेरा आम तौर ते पेट खराब रहंदा कोई नहीं तुसी खा लो थोड़ा जा जिना खा सकदे हो खैर जे तुसी कहने हो तो माड़ी तकलीफ कर लेने हैं चलो कह ही देता ये नहीं पता कितने शुरू करिए जितने मर्जी शुरू कर ले नंबर तो दोनों आ ही जाना है मुन्नी देख मेरे वाल मैं कली क्या रे पिंजरे च मुन्नी मुन्नी मेरा सारे साथ छट गए मुन्नी मुन्नी मेरे की करा नहीं मुन्नी मुन्नी मेरा साथ दे मुन्नी मेरा कोई नहीं लेचर पिचर जी भी पूंज ही लई है असल विच जी मेरी तो आदत है
जो एक बार काम नू हाथ पा लिए ना तो फिर मका के हटी दे ते जे तुसी कहो तो काम खत्म ना करिए। वैसे मेरी तबीयत कुछ खराब ही रहती है जी। पेट की खराबी ना मैं घट ही खा सकता आम तौर पर देखा गया। चिट्ठी बापू जी तक जरूर पहुंचा दी। अमरजीत ने तो मेरी खबर तक नहीं लिती। वो तो मैंने भूल गया मुन्नी, वो तो मैंने भूल गया। सुना पुत्र सुना, ए चिट्ठी चंडीगढ़ों आई है ते अंग्रेजी च लिखी है, मैं पंजाबी च तुहानू समझाना। ते बहुत बहुत प्यारे बापू जी ते बीजी, मैं अपने घर विच कैद हां। पता नहीं मन्नू ए सजा किस वास्ते दित्ती जा रही है। होर कोई ते की, अमरजीत भी मेरा हाल पुछन नहीं आया। ऐस लई ऐस वेले ऐस धरती ते स्वा तुहाडे मेरा होर कोई दर्दी नहीं। जे दो दिन दे अंदर अंदर तुसी मैनू मिलन ना आए तो मैं आत्महत्या कर लवांगी। बापू जी मैनू जिंदी नूं तां तुसी अपना मोढ़ा नहीं ला सके, पर मेरी अर्थी नूं मोढ़ा लान जरूर आना। हेलो, तू चाहनी है कि मैं टेलीफोन नु भी ताला लगा दिया? डैडी किटी, मैनू होर कोई सख्त कदम चुकन ते मजबूर ना कर। तू? हाँ, मैं ऐस कारिज पैर पाण तो पहला अपनी औकात ते वेख लैंदा। इयो ते मैं तैनूं याद करवाण आया किशन लाल अरोड़ा, तू सब कुछ भुल गया। तू ए भी भुल गया कि तू चंडीगढ़ दियां सड़कां ते रेड़ी चलाना सै, ते कदी कदी रेड़ी ठीक करवाण मेरे कोल आउना सै। मैं बजवाड़ा छड के पिंड चला गया ते तू कारखानेदार बन गया। अच्छा, तेरी अख मेरी मिल और मेरी जायदाद ते वे, और इसलिए तो अपने पुत्र नु भी शाह दीती है। कान खोल के सुन ले ते नाल उन्हें भी समझा दे, जे उन्हें ऐसी वैसी हरकत कीती ते मैं ओदे टोटे टोटे करवा दिया। ओए बेशक तू ओदे टुकड़े टुकड़े करा दे, पर जे मेरी धी नु कुछ हो गया या उन्हें कुछ कर लिया ते मैं सारा जग फूक देंगा। ओए जालमा, कदे प्यो बन के सोच, प्यो बन के। प्यो बन के सोच रहा और जो कर रहा किटी दे सुखा ले कर रहा। जिस माहौल किटी पल के जवान हुई है, मैं चाहना कि बाकी जिंदगी उस तो भी चंगे माहौल गुजारे। मैं उदा प्यो हूं और मैं चंगी तरह जानना कि उन्हें अपने सुख और आराम लिए की चाहिए। सोच के तू ठीक ही रहे हैं, पर खुशी ते सुख नू पैसे नाल तोड़ रहे हैं। पैसे नाल दुनिया की हर खुशी पैसे नाल खरीदी जा सकती, हर सुख मुहैया किया जा सकता। ठीक है, पर प्यार नहीं खरीदा जा सकता। हर सुखी जीवन लई प्यार बहुत जरूरी है। ऐसे लई मैं कहना कि हर अमीर आदमी सुखी नहीं, सुखी नहीं। जा कि देवे सोच ले। बापूजी, किटी, बापूजी, मेरी बच्ची, बापूजी, किटी, बापूजी, मेरा कसूर सिर्फ इतना ही कि मैं मजीद से प्यार करनी है। नहीं, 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 नहीं। तेरा कसूर है नहीं, तेरा कसूर है कि तू एक लोहार दे पुत्र नाल प्यार करनी है। तेरा कसूर पुत्र है कि तू एक कमीने करोड़पति दे घर जम्मी है, जिहड़ा तेरे व्याह नूं बुफार समझदा है। बुफार। ओ लोहारा, मैनू मजबूर ना करके मेरे नौकर तेरा मुंह बंद कर दे। ओए, आज ए गल मेरे मुंह निकली है, कल ए गल लखां दे मुंह तक कपड़ जाऊ, सरकारी दरबारे पर जाओ, फिर की करेगा? मैं इन्हें ऐसी जगह बंद करूंगा जिथे कोई इसकी आवाज तक न सुन सके। ओए ए हाथ तेरे मेरे लोए सीधे कर दे आए ने, ते ए हाथ तेरा ए सुनहरी पिंजरा तोड़ मरोड़ के ए कुड़ी नु नाल लेके जान दी हिम्मत रखते ने। मैं कहना निकल जाए तो दफा हो जा। मैं तेरे घर आया, ए कहंदा तेनू हक के, ते ए कहन दी मन्नू भी हिम्मत है कि जिथे किट्टी धी खुश रहना चाहेगी उठ। बापू जी, बापू जी, बापू जी।
और तू इतने मजनू बनी बैठा है, तेनू कोई दीन दुनिया की भी खबर है? वो किट्टी अपने घर च कह दे। तुम तो पता ही है बापू जी, मैं उन्होंने ना मिलने की कसम खा बैठा। भाई उस कसम मार गोली, अज मैं भी कसम खा के आया कि जिस घर च किट्टी खुश रहना चाहेगी वो उथे रहेगी, जो कर मेरा है मेरा। बापू जी तुसी अमरजीत नु प्यार नाल क्यों नहीं समझाने हो? ओ जेड़ा प्यार ही नहीं समझदा उन्हें प्यार नाल की समझावा? ओए प्यार ते कुदरत दा ओ नूर है जेड़ा रब तो भी उच्चा ते सुच्चा। ओए जा जाके अपने प्यार नु बचा लै, मेरे खून ते अपने मां दे दूध दी लाज रख लै। मजनू बन के नहीं मिर्जा बन के मिर्जा। हाँ, मैं मेरे सिवा होर हो भी कौन सकता है? तुसी ऐस हालत ऐस वेले मेरे कमरे च? तेरे कमरे च नहीं, अपनी होन वाली बीवी दे कमरे च। किटी लेट्स एंजॉय, कम ऑन किटी लेट्स एंजॉय। डार्लिंग फौरन शादी तो पहले इन्हों गलों का बुरा नहीं है। जब मैं तो ना छा तो फिर भी करे जिस धी की इज्जत उसके मापिया के घर भी महफूज ना हो उसनू मैं हूं इतने नहीं रहन दियांगा। ते नाले कह दिए ते मापिया नू के मिर्जा अपनी साहिबा नू लै गया होए। छबड़ा साहब आई साहब की होया कि मेरी लड़की किट्टी उन्होंने कुछ गुंडे उठा के ला गया जी। आई साहब प्लीज गल बाहर ना जाए, मेरी जरा सवाल है प्लीज। थैंक यू। ये तो स्टार्ट ही नहीं हो रहा, हुन की होगा हो जाए। किस का कार्य? मैं रोक दी। हां हां तू रोक। अमर चल लिफ्ट लेइए, रुक गया। अच्छा बकवास बंद कर, मैं होर कोई नहीं सुनना चाहता। मैं सोच भी नहीं सकता सी कि तू उस जगह जाके डिगेंगी जिथों चुकने लिए मेरे वर्गे करोड़पति नूं चुकना पएगा। वो अमरजीत जिहदे पिछे तू उच्चियां हवावां चुड़ रही है ना, इस तो पहला कि वह हवावां तैनूं किसी गंदी जगह जाके सुट्टन, मैं उस कमीने ते इन्ने मुकदमे बनवा देंगा कि वो जिंदगी भर जेल ही सड़दा रहे। मामा जी तुसी मेरी जमानत तुसी दित्ती? पुत्तर ए दिलां दे मामले ने, असी नहीं आवांगे तो कौन आऊगा? हां बैठ गड्डे च। हेलो, हाँ जी हो गया जी। वेरी गुड सर, सर थोड़े ते मैं पूरा भरोसा सी। सो नाइस ऑफ यू सर, थैंक यू वेरी वेरी मच। गुड इवनिंग मिस्टर छाबड़ा। गुड इवनिंग। क्यों आज अमरजीत की कोई और वार्निंग लेके आया? नहीं आज मैं कोई वार्निंग लेके नहीं आया, आज तो मैं उसकी हरकत और शर्मिंदा होके थोड़े को माफी मंगन आया। आई एम रियली वेरी सॉरी। इट्स ऑल राइट, मैं तो उसकी दोस्ती नूं लात मारा है, उसकी अजी हरकत करके
कल नूं साडी भी बदनामी हो सकती है। बाय द वे कंग्रेचुलेशन फॉर वट तुहाड़ी किटी दी संडे नूं शादी हो रही है। ए तैनूं किवें पता लग्या? अमरजीत ने दस्या। अमरजीत ने? एदा मतलब है सारे घर दे राज कोई अमरजीत तक पहुंचांदा है। कौन हो सकता है? इस दी फिक्र तुसी ना करो, मैं देख लवांगा। पहुंचाने वाली एक कबूतरी आज इस मशहूर का सुनेहा सानू दे मुंह में जबान नहीं तो बन दी आशका दी विचोलन दस अतिथि कितने आ यही उपर जाए जिसनू अपने सीने नाल लगाई फिरदी है। बड़ी वफादार कबूतरी है पर आज मैं तेरी ये उड़ान खत्म कर देंगा पर कुदर देंगा तेरे में। अमरजीत किटी मैं हार के भी अपने मकसद कामयाब हाँ पर अफसोस सिर्फ इना रहेगा कि मैं तेरी ते मिस्टर छाबड़ा की शादी अमरजीत की बर्बादी अपनी अखी नहीं वेख सकांगा। एनीवे मेरे वालों तैनू ते मिस्टर छाबड़ा नू शादी मुबारक। मामा जी बुलाया। इंडियन मैरिज इज फैसिनेटिंग। छबड़ा साहब एक कौन है? अरोड़ा साहब इधर आओ मेरे नाल, मैं दसना। इधर आओ तुसी भी आओ भैन जी। अगी सब थवाड़े दोहां दी जल्दबाजी का नतीजा, लेकिन मैं अपना फर्ज नहीं सी बोलिया। ऐ लो लंदन तो इंडियन हाई कमिश्नर की रिपोर्ट छाबड़ा साहब के बारे। पर भाई साहब लूसी कौन है? शीला पैन ए लूसी छाबड़ा साहब की बीवी है। दोहां ने साल पहले गा किया है। ए सब कुछ इस रिपोर्ट से लिखा है। भाई साहब जी सारी गल का तुम्हें पहले पता चल ही गया सी तो मैनू दस दे। सारे शहर च मेरी बेइज्जती तो ना होती। तुसी मन लैनी सी मेरी गल, यकीन करना सी इस गल ते। मेरी किट्टी किथे? हाँ
इस तरह निशानी मेरे पिंड में नहीं हो सकती। इसका साढ़े पिंड दिया भैया से बड़ा असर पवेगा। सोचो अगर साढ़े पिंड की कुड़ी इसे तरह किसी होर पिंड में जाके शादी करवाए, उस तरह साड़ी नक नहीं कट जाएगी, साड़ी इज्जत मिट्टी विच नहीं मिल जाएगी। सरपंच साहब बिल्कुल ठीक कहते ने, मां प्यो के बगैर शादी किवे हो सकती है, कन्यादान कौन करेगा? गोड़े पिंडों नहीं जाएंगे। सरपंच साहब ठीक कहते ने। एक कदम ही अगे वधाया ते गोली नाल पुन के रख दांगा। वो तू इतने लैन क्या है? अपनी तीनों तो नहीं जाएगी। तैनू क्या सी ना, किट्टी जिथे रहना चाहेगी उथे ही रहेगी। कन्यादान करन दे बगैर? फिर सोच दे की हो, कर दे कन्यादान? बिल्कुल नहीं, मैं कन्यादान नहीं करूंगा। रस्सी सा गई पर वल नहीं गया, अजे भी तेरी अखा नहीं खुलिया। अखा खुल गई, इस वास्ते कह रहा कि मैं कन्यादान नहीं करूंगा। कन्यादान करेगा कुड़ी का मामा, जिन्हें असली प्यो का फर्ज निभाया। सियाल साहब आओ। सियाल साहब मैं एक दिल होया, एक दिल दोहा दा होया, दो दिल एक